to everyone present here. I, Khushbu Srivastava, welcome our guest lecturer, Professor K.N.P. Raju, for the fourth day of the lecture series Bhugyan, organized by School of Social Sciences, DAVV, which is one of the finest and the only university in Madhya Pradesh accredited with A+ grade by National Assessment and Accreditation Council. It's overwhelming to see how our head of the department, Dr. Rekha Acharya ma'am, and our course coordinator, Mr. Satyam Samrat Acharya sir, managed to organize this very informative guest lecture series for the students. It is my great honor and pleasure to introduce such a profound professor, K.N.P. Raju, amongst us today. He obtained his MSc and PhD in geomorphology, remote sensing, and GIS from Andhra University, Andhra Pradesh. He taught in various renowned universities such as Jamia Millia Islamia, New Delhi as lecturer, and Banaras Hindu University, Varanasi as reader and professor. Our professor also completed two research projects. First, sponsored by DST New Delhi as principal investigator, which was sea level changes along the rocky east coast during Quaternary, a geomorphic explanation and significance in 1987-89. And another one sponsored by CSIR New Delhi as co-investigator, which was environmental impact assessment in Singrauli coal mining region and its management in 1995-98. Adding on, he also did 50 plus research publications. So it's a great honor for us to have you today between us. I would now like to call upon our HOD, Dr. Rekha Acharya ma'am, to speak few words. Thank you, Khushbu. First of all, very good morning to everyone present here. All my students, I hope you are liking these lecture series, which we have organized consecutively. This is the fourth day. And on behalf of the School of Social Sciences, I take this opportunity to welcome the guest speaker of the day, Professor K.P.N. Raju, professor in Department of Geography, head of the department in Banaras Hindu University. We welcome you, sir, on behalf of the School of Social Sciences, Devi Ahilya University, which is A+ grade university. As far as our department is concerned, I would like to give you a brief intro about it, that this social School of Social Sciences, although initiated in 2008, but since 2014, we have started initiating or introducing new PG program in social sciences. And past 2 years back in 2018, we have initiated our graduation level program with the BA, giving three specialization in sociology, political science, and psychology and geography this year. So this is the first batch of geography, and we are having visiting faculties who are NET NJRF qualified teachers. But as you know that the laureates are laureates, expert experiences in the field of geography always help our students to enlighten their knowledge. Understanding this importance, we have initiated this lecture series known as Bhugyan, and we are very thankful to you all and other expert speaker also, those who have readily accepted our invitation to deliver their special talks on different topics. And sir, we know that your expertise in geography and other related areas are immense. So definitely our students will also be benefited by your lecture today. I request all the students to please feel free. Let this guest lecture be in discussion mode. And on behalf of the School of Social Sciences only, as a coordinator, I thank Mr. Satyam Samrat Acharya, who is also a very energetic faculty and also a course coordinator of BA programs. His continuous effort is basically helping us to make such kind of programs success. So once again, on the behalf of the School of Social Sciences, I welcome you, sir, in this gathering.
And I'm very thankful from my department, from my university, that you have kindly accepted our invitation and to deliver a talk. Thank you so much. थैंक यू मैम. सर सर प्लीज आप स्टार्ट कीजिए अपना प्रेजेंटेशन. हेलो सर सर प्लीज सर यू प्लीज स्टार्ट योर प्रेजेंटेशन. सर सर यू आर नॉट ऑडिबल टू अस. सर प्लीज अनम्यूट योर माइक. ओके थैंक यू खुशबू जी और रेखा जी. I am also equally glad to be amongst you, right, to be talking to you today on geomorphology. और मैं हिंदी इंग्लिश दोनों मिक्स करके बताऊंगा और whatever I speak in English, I can explain in Hindi. So don't hesitate. You can ask me if anybody fails to understand whatever I speak in English, they can interrupt me and they can ask me to explain again or explain in Hindi. I will explain it. No problem. So, because this belt is actually tribal belt, and lot of our students having Hindi background. So kind of you definitely, that you have bilingual main dono main class mein bhi aise hi padhata hu, English bhi bolta hu. And I translate it in the Thank class. Thank you so much. So, yes, sir. And the habits die hard. Habits उतना जल्दी मरते नहीं हैं. तो इधर भी मैं आपको अंग्रेजी में भी बताऊंगा and हिंदी में भी उसको translate करूंगा बताऊंगा. कोई problem नहीं है. But I'll be happy. मैं बहुत खुश हो जाऊंगा कि if you come up with questions, right? So बच्चों वी हैव ए ह्यूज बॉडी ऑफ नॉलेज. एक नॉलेज का भंडार हमारे पास है. तो उस नॉलेज को जानकारी हिंदी में सिंपली जानकारी कहिएगा. सिंपल वेरी सिंपल वर्ड. ट्रेमेंडस अमाउंट ऑफ नॉलेज. इतना उतना नहीं है, बहुत बड़ा भंडार. तो उसको हम डिवाइड किए. व्हाट इज अवर जॉब. हमारे जॉब ये है कि टू कैटेगराइज फर्स्ट इनटू कैटेगरीज. तब आसान होता है. मैं किसका ब्रांच में जाऊं, किस डिसिप्लिन में जाऊं, किस सब्जेक्ट में जाऊं, इस तरह के चॉइस के लिए डिवाइड करते हैं. पर कन्वीनियंस के लिए डिवाइड करते हैं. पर ईज, थोड़ा ईजी हो जाए, आसान हो जाए कि सीखना क्या सीखूं, सब डिसाइड करने के लिए हम डिवाइड करते हैं. उसको वर्गीकरण आप लोग कहते हैं. बहुत सब साइंसेस में होता है. उसी तरह नॉलेज को भी हम डिवाइड किए हैं इनटू डिसिप्लिन्स एंड सब्जेक्ट्स. ठीक है. डिसिप्लिन एक ब्रॉड वर्ड है एंड सब्जेक्ट है नैरो. राइट. नैरो फील्ड, इट इंडिकेट्स, गिव्स ए नैरो सेंस. राइट. मतलब ये है Earth sciences is a discipline. Earth sciences is a discipline, right? उसके अंदर geology, geophysics, geography, oceanography, what not, atmospheric sciences, ये सभी subjects हैं. ठीक है, समझ गए the difference between a discipline and a subject. याद कीजिएगा, बहुत important है ये चीजें. तो याद रखना है. दैट इज द डिफरेंस बिटवीन डिसिप्लिन एंड ए सब्जेक्ट. ओके. नाउ सो वी हैव सेवरल डिसिप्लिन्स, वी हैव सेवरल सब्जेक्ट्स. लीव द डिसिप्लिन्स. डिसिप्लिन्स को एक बगल में रखिएगा, सब्जेक्ट की तरफ आइए. हर सब्जेक्ट का एक वस्तु, देयर इज ऑलवेज एन ऑब्जेक्ट व्हिच इज स्टडीड बाय ए सब्जेक्ट. एक ऑब्जेक्ट, एक वस्तु होता है हर विषय में, हर विषय के लिए. राइट. तो ज्योग्राफी का ऑब्जेक्ट क्या है? आप जो सब ज्योग्राफी के स्टूडेंट्स हैं, ज्योग्राफी का ऑब्जेक्ट है अर्थ. और याद कीजिएगा, ये फिर आप
कभी इस तरह के प्रश्न उठता है, पानी नहीं खाना है, राइट, सोचने की कोई जरूरत नहीं पड़ना है, वैसा याद रखना है ज्योग्राफी विषय के वस्तु है वो है अर्थ, द अर्थ, राइट। तो अगर कोई मानते नहीं है आप लड़िएगा वो लोगों से, नहीं सर आई एम फर्म, आई एम राइट, द ऑब्जेक्ट ऑफ स्टडी इन द सब्जेक्ट ऑफ ज्योग्राफी इज द अर्थ, राइट, ओके। नाउ अर्थ बहुत ही लार्ज ऑब्जेक्ट है और वेरी कॉम्प्लेक्स ऑब्जेक्ट, राइट। सो अर्थ को हम डिवाइड करते हैं, अर्थ को डिवाइड करेंगे द फिजिकल अर्थ एंड द बायोटिक अर्थ। बायोटिक अर्थ मीन्स द अर्थ्स इनहैबिटेंट्स, निवासी, अर्थ के ऊपर जो निवासी है वो कौन है, इनहैबिटेंट्स, प्लांट्स, एनिमल्स एंड ह्यूमंस। एनिमल्स में हम आते हैं मगर ह्यूमंस को अलग रखिएगा बिकॉज वी आर यूनिक। सो अर्थ द फिजिकल अर्थ, तो फिजिकल अर्थ में क्या डिविजन्स है आप जानते हैं, एटमॉस्फियर, लिथोस्फियर, हाइड्रोस्फियर, राइट। और आजकल और एक कह रहे हैं चार स्पीयर्स, कौन से दूसरा स्पीयर है, बिकॉज दैट इज अ वेरी इंपॉर्टेंट स्पीयर, क्रायोस्पियर, ठीक है, थोड़ा खींच के अगर बताएं, क्रायोस्पियर मीन्स ऑल आइस कैप्ड एरियाज, आर्कटिक है, अंटार्कटिका है, ग्लेशियर्स है, ये सब क्रायोस्पियर में आते हैं, समझ गए हैं। सो द फिजिकल अर्थ हैज फोर स्पीयर्स ऑफ विच द अर्थ इज मेड अप ऑफ, देन उसके निवासियां, निवासी, इनहैबिटेंट्स, ये है प्लांट्स, एनिमल्स एंड ह्यूमंस। दैट इज नाउ all this physical and biotic world put together makes up the earth, our object. See, geology wale human ko element ko treat nahi karenge, for them earth means just the physical earth, biotic they are not bothered, but geographers bother about the biotic earth, both, dono, फिजिकल अर्थ के बारे में भी ख्याल करते हैं हम, पढ़ते हैं, और बायोटिक अर्थ के बारे में भी पढ़ते हैं, बायोटिक एलिमेंट, एलिमेंट मीन्स पार्ट, ये है ज्योग्राफी के खासियत। इसी को ज्योग्राफी को कहते हैं इंक्लूसिव सब्जेक्ट, इंक्लूसिव, सम्मिलित करती है हर चीज को, पूरे चीज को, आधा नहीं पढ़ती है, पूरे चीज को, ठीक है, पूरे चीज का मतलब मैं कहते रहता हूं मेरे स्टूडेंट्स को, एवरीथिंग अंडर स्काई इज ज्योग्राफी, आसमान के नीचे जो है वो ज्योग्राफी है, बाकी सब्जेक्ट्स के साथ ये नहीं है, ये यूनिकनेस, इसीलिए बाकी सब्जेक्ट्स बहुत आसान है और ज्योग्राफी बहुत कठिन है, ठीक है। सो कठिन मतलब है हर चीज कठिन है, टीचर्स मेक इट ईजी, टीचर्स मेक इट इजी, हर चीज कठिन है, अपने आप सीखना आसान काम नहीं है, दैट इज वाई वी हैव गुरुज एंड गुरुज मेक लर्निंग इजी, राइट। नाउ अब ज्योग्राफी में द फिजिकल अर्थ है, उस फिजिकल अर्थ में अभी मैं बताया हूँ द लिथोस्फियर, द एटमोस्फियर, द हाइड्रोस्फियर, और इसमें जो लिथोस्फीयर है, नाउ वी विल डिस्कस समथिंग अबाउट इट इन टर्म्स ऑफ जियोमॉर्फोलॉजी। सो जियोमॉर्फिक टर्म्स में, राइट, भू आकृति विज्ञान के शब्दों में हम ये लिथोस्फीयर को थोड़ा समझने के लिए प्रयास करेंगे, या द जियोमॉर्फोलॉजी का कंटेंट वही है, इट इज कनेक्टेड विथ लिथोस्फीयर, ठीक है। और लिथोस्फीयर क्या है ये सब आपके टीचर्स पढ़ेंगे, आपके सिलेबस में रहता है और उसका खास मीनिंग है वो पकड़िएगा, ठीक है। और क्योंकि ये प्रश्न होता है हमेशा आगे आगे कि भाई लिथोस्फीयर में क्या क्या इंक्लूडेड है,
उसका डिफाइन करो, उसका स्ट्रक्चर बताओ, ठीक है? तो बहुत इंपॉर्टेंट है शब्द का मीनिंग जानना. इज नॉट सिंपली द हॉट स्फीयर, बस देर इज कंटेंट्स, उसका कंटेंट्स क्या है, उसका थिकनेस क्या है, ये सब है चीजें हैं, वो बाद के बात है, आप श्लोक सीखेंगे. नाउ द ज्योमॉर्फोलॉजी को एक सब्जेक्ट जैसे, नॉट ओनली एज ए ब्रांच इन ज्योग्राफी, एक सब शेखा, एक सब ब्रांच कहिएगा या ब्रांच कहिएगा, एक शेखा बहुत बड़ा ब्रांच है, एक शेखा है, ये ज्योमॉर्फोलॉजी है. और जियोलॉजी में भी ये है, ये जियोलॉजी में भी है, ठीक है? इसीलिए इस ज्योमॉर्फोलॉजी को राइट कहते हैं इंटरफेस बिटवीन ज्योग्राफी एंड जियोलॉजी. इंटरफेस मतलब है दोनों तरफ इसका फेस है, ये दोनों के है, समझ गए हैं? सो इट इज एन इंटरफेस बिटवीन ज्योग्राफी एंड जियोलॉजी. इट इज नॉट ओन्ड बाय ज्योग्राफी पीपल ओनली, नॉर इट इज ओन्ड बाय जियोलॉजी पीपल. ये किसी का एक का संपत्ति नहीं है, हम दोनों के संपत्ति है, जियोलॉजी के, इवन जियोफिजिक्स वालों को भी है, समझ गए हैं? सो हियर इसको एक सब्जेक्ट मानिए फॉर द टाइम बीइंग, एक सब्जेक्ट के रूप में इसका पोटेंशियल है, मगर उभरने की नहीं आ पाया. जैरिफ के साथ ही इसका पढ़ाई होता है, इट कैन बी एन इंडिपेंडेंट सब्जेक्ट, राइट? ओके, नाउ मैं पहले बताया था आपको हर विषय का एक वस्तु होता है, ठीक है? नाउ ये ज्योमॉर्फोलॉजी का वस्तु क्या है? ज्योमॉर्फोलॉजी का वस्तु है द सरफेस ऑफ द अर्थ. देखिएगा, अब वी आर नैरोइंग डाउन, हम डिटेल पे आ रहे हैं. द ज्योग्राफी का वस्तु है अर्थ, बट अब ज्योमॉर्फोलॉजी का वस्तु है द सरफेस ऑफ द अर्थ. द सरफेस ऑफ द अर्थ बाकी चीज नहीं है, द सरफेस ऑफ द अर्थ. बी क्लियर, वेरी क्लियर इन दिस. द अर्थ इज डिफरेंट, सरफेस ऑफ द अर्थ इज अ पार्ट ऑफ इट. समझ गए? ओके, नाउ ये जैसा वस्तु है हर विषय में, हर सब्जेक्ट में, उसी तरह के एवरी सब्जेक्ट हैज एन ऑब्जेक्टिव, एक उद्देश्य होता है हर विषय का, एक मोटा उद्देश्य, हर विषय का एक मोटा उद्देश्य होता है. और अब मैं बैक टू ज्योग्राफी. ज्योग्राफी का उद्देश्य क्या है? बहुत लेक्चर्स आप सुन चुके हैं, कोई किसी को अगर पता है, अगर याद है, राइट? अब मुझे बताइए, माइक खोल के आप मुझे बताइए, ज्योग्राफी का उद्देश्य क्या है? टू स्टडी अर्थ. हाँ, स्टडी, टू स्टडी द अर्थ, गुड, यस, वेरी सिंपल एंड वेरी गुड. और थोड़ा एम्पलीफाई कीजिएगा, राइट अबाउट द अर्थ. टू स्टडी, टू राइट अबाउट द अर्थ. अबाउट द अर्थ इज एज गुड एज द अर्लियर वन. ये डेफिनेशन, डेफिनेशन बहुत ही कॉम्प्रेहेंसिव होना, छोटा होना है और बहुत इंक्लूसिव होना है, मतलब है उसमें जो जो शामिल है उसको भी ले आने के लिए प्रयास करना होता है. और एक ग्रेजुएट का डेफिनेशन अलग हो सकता है, एक पोस्ट ग्रेजुएट का डेफिनेशन अलग हो सकता है. अलग मीन्स एम्प्लीफाई करते हैं और एज मच एज पॉसिबल इस डेफिनेशन में सम्मिलित करते हैं. तो ना अर्थ का मतलब आपने, मैंने बताया था, अर्थ का मतलब है द फिजिकल वर्ल्ड एंड द बायोटिक वर्ल्ड. अब अर्थ कह दिए हैं, ठीक है, हो गया, आंसर हो गया. अर्थ मीन्स द फिजिकल वर्ल्ड एंड द बायोटिक वर्ल्ड. ये दोनों को अलग अलग भी शामिल कर सकते हैं डेफिनेशन में, तब और एक्सपैंड होता है और बहुत मतलब निकलता है. तो ना ज्योग्राफी का उद्देश्य ये है, ऑब्जेक्टिव ये है, to not just study the earth. Yes, that is good enough. उसमें सब है, मगर उसको थोड़ा विस्तारीकरण, एक स्टूडेंट को आगे, आप भी टीचर बनेंगे, थोड़ा भाई मतलब क्या है, भाई हर वर्ड इज अ क्वेश्चन, भाई सर अर्थ क्या है,
ये प्रश्न आएगा, वो प्रश्न ना आए पहले ही. सो हियर ज्योग्राफी ऑब्जेक्टिव इज टू स्टडी द म्यूचुअल इंट्रैक्शंस बिटवीन द फिजिकल अर्थ एंड इट्स इनहैबिटेंट्स. मैंने बताया हूं इनहैबिटेंट्स कौन है, प्लांट्स एनिमल्स एंड ह्यूमंस. सी हियर, सो द फिजिकल अर्थ एंड द बायोटिक अर्थ, प्लांट्स एनिमल्स एंड ह्यूमंस, वो लोगों की परस्पर इंटरेक्शन स्टडी करना है. ये इंपॉर्टेंट है, परस्पर इंटरेक्शन स्टडी करना है. समझ गए, दिस इज द डेफिनेशन ऑफ ज्योग्राफी, अ गुड डेफिनेशन. आई डोंट से द I don't call it, say it the best definition of geography, right? I say it is a good definition of geography. अगर कोई आपसे पूछते हैं और तब doubt नहीं होता है. My the objective of my subject I'm studying is to study the mutual interactions between the physical earth and its inhabitants, or between the physical earth and the biotic earth. ये कह दीजिए, मैं inhabitants कहे थोड़ा expand किया, inhabitants कह के मैं थोड़ा expand किया, और bracket में वहाँ लिख दीजिए plants and humans लिख दीजिएगा, तब और definition अच्छा रहेगा. लंबा भी नहीं है, बहुत कुछ उसमें सम्मिलित हो जा रहे हैं. Core of geography, that is the core of geography, mutual interactions. I just wanted to ask one thing about it. Sir, we usually study in geography about solar system and about the universe as well. So, I failed to get your words. Sir, I'll write it. हाँ, बताइए. बताइए. Sir, we usually study universe as well. In geography, universe. Yes, about the solar system and everything in geography. Oh, देखिएगा, we are part of the universe. Universe का study करने के लिए और subjects है. We are part of the universe, right? We are a small part of the universe. अब universe पे ध्यान मत दीजिएगा, बाकी dilute हो जाएगा, right? तो ध्यान दीजिएगा. The physical earth, the interactions between the physical earth and the biotic earth. Solar system है वगैरह है पूरा universe में आएगा ही है, समझ गए हैं. But आपके yes, sir. आपके के जो subject है geomorphology, उस subject का object है surface of the earth. ठीक है, तब सरफेस ऑफ द अर्थ को अगर पढ़ना है सोलर सिस्टम में जाएंगे डाइल्यूट हो जाएगा सरफेस ऑफ द अर्थ. सोलर सिस्टम में बाद में जाइएगा, ठीक है. यस सर, यस. हाँ, यस. सोलर सिस्टम अभी प्रश्न मत ले आइए, प्रश्न है अर्थ है, बस. द फिजिकल अर्थ एंड द बायोटिक अर्थ एंड म्यूचुअल इंटरेक्शन बिटवीन बोथ, राइट. ये है चीजें. सो हियर डेफिनेशन में वो ऑब्जेक्ट पे कॉन्सेंट्रेट कीजिएगा. हमारा ऑब्जेक्ट है सरफेस ऑफ द अर्थ, ठीक है. अर्थ ज्योग्राफी का ऑब्जेक्ट है, जियोमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्ट है, सरफेस ऑफ द अर्थ है. जब सरफेस ऑफ द अर्थ के बारे में जब बात करना है तो क्यों सोलर सिस्टम में जाएंगे, स्टार के बारे में ध्यान देंगे, ठीक है. तो ध्यान यू नैरो डाउन टू योर ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट. और व्हाट इज अवर ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट? अवर ऑब्जेक्ट ऑफ इंटरेस्ट इज सरफेस ऑफ द अर्थ. अब सोलर सिस्टम वगैरह पे मत जाइए, ठीक है. यस सर, यस सर. क्योंकि ज्योग्राफी फॉर अर्थ टू बी देयर सोलर सिस्टम हैज टू बी देयर, ठीक है. तो अदरवाइज जरूरत नहीं है. अगर केवल सरफेस ऑफ द अर्थ के बारे में ही पढ़ना है, सोलर सिस्टम तक जाने की जरूरत नहीं है आप, राइट. यस सर. लिव इट. सो यू कॉन्सेंट्रेट, दैट्स व्हाट डिविजन ऑफ नॉलेज. That's what I was talking about, the division of knowledge, categorization of knowledge. Then we have narrow subjects, we have narrow branches. Okay? So now, leave it. Now, our
ऑब्जेक्टिव क्या है, ज्योमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव, ज्योग्राफी का ऑब्जेक्टिव हो गया मैं बताया हूँ, और अब ज्योमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव बताइए, ऑब्जेक्टिव भी बताया हूँ द सरफेस ऑफ द एर्थ, ज्योमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव क्या है, कोई कोई अगर कुछ सुने हो, कितना कितना तक गुजर गए हैं आप सोर्स का कोर्स, आप कौन से ईयर के हैं, कौन से सेमेस्टर के हैं बच्चे? सेकेंड सेमेस्टर। कौन से सेमेस्टर के हैं? सेकेंड सेमेस्टर। आई सी, सेकेंड सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर बीए, गुड गुड, दैट इज गुड इनफ। सेकेंड सेमेस्टर मतलब है आपको बेसिक्स बहुत कुछ पढ़ाया गया होगा, ठीक है, मालूम है, ओके। एनी हाउ नाउ कम कि ज्यूमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव क्या है, भू आकृति विज्ञान का ऑब्जेक्टिव क्या है, बताइए कोई कुछ अगर सुने हो, पढ़े हो, देखे हो। हर्षवर्धन शर्मा, नो, ओके ओके, लीव इट। हाँ, ज्यूमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव है, राइट, क्योंकि उसका ऑब्जेक्ट क्या है, सरफेस ऑफ द अर्थ, तो ऑब्जेक्टिव ये है टू रिकंस्ट्रक्ट द हिस्ट्री ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ, टू रिकंस्ट्रक्ट, रिपीट कीजिएगा कोई, टू रिकंस्ट्रक्ट द हिस्ट्री ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ, क्योंकि हिस्ट्री मतलब है कि बहुत टाइम गुजर गया है सरफेस ऑफ द अर्थ बनने के बाद, अभी भी बन भी रहा है, ठीक है, तो उससे पहले से बनने से शुरुआत से लेके अभी तक, ठीक है, बहुत कुछ गुजरा है हिस्ट्री, अब वो क्या क्या है, वो रिकंस्ट्रक्ट का मतलब यही है, वो सब आपको लिंक्स के तरफ जाना है, एंड द सरफेस ऑफ द हिस्ट्री ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ, उसी को रिकंस्ट्रक्ट करना है, ये ज्योमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव है। मैं रिकंस्ट्रक्ट करके पूरा हिस्ट्री जान के, द इवोल्यूशन ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ हिस्ट्री जान के हमको क्या फायदा है, फायदा ये है यू आर ट्राइंग टू अंडरस्टैंड योर ऑब्जेक्ट, अर्थ क्या है, हमारे घर है, अर्थ क्या है, हमारे घर है, तो घर को समझना है, ठीक है ना, हमारे घर को समझना है, और समझेंगे तभी उसको अच्छा इस्तेमाल कर पाएंगे, उससे बेनिफिट ड्रॉ कर पाएंगे, डिराइव कर पाएंगे, और बिना समझ ना सही इस्तेमाल कर सकते हैं ना बेनिफिट पा सकते हैं, कौन सा कमरा कहाँ है, किस कमरे में एसी है पता ही नहीं, तो सरफेस ऑफ द अर्थ अगर हिस्ट्री, उसको हिस्ट्री देखेंगे आप, उस हिस्ट्री से फायदा लेना है, वो ऑब्जेक्टिव है, नॉलेज का ऑब्जेक्टिव क्या है, राइट, एक बेनिफिट पाना है उसी नॉलेज से, एक एडवांटेज पाना है, एक सुविधा पाना है, क्यों, किस लिए है, टू मेक राइट आवर लाइफ बेटर एंड बेटर एंड हैप्पियर एंड हैप्पियर, इजियर एंड इजियर, टू मेक आवर लाइफ happier and happier, to make our life better and better, and to make our life easier and easier. ये है, ठीक है, so ये इसका ये है geomorphology का subject का फायदा, you will come to understand the surface of the earth and so that you can use it appropriately or properly to your advantage or to your benefit. उसको यूज करना है टू आवर बेनिफिट, आखिर नॉलेज का फायदा हुई है यूजिंग इट टू आवर बेनिफिट, व्हाट बेनिफिट, वी वांट टू लिव हैप्पियर एंड हैप्पियर, दैट मींस बेटर देन हैप्पी, बेटर देन अर्लियर, बेटर देन बिफोर, पहले से ही बहुत अच्छा, पहले से भी बहुत आसान, राइट, और पहले से भी बहुत खुश, ये है, दिस इज द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ द ह्यूमंस, of course that is not the, but it is treated as the ultimate exit to live happier and happier, uske bahut aur hai, so anyhow you leave it, now you have the geomorphology as a subject with the objective of reconstructing the history of the surface of the earth, ये हो गया, अब आइए ज्योमॉर्फोलॉजी में,
जी मॉर्फोलॉजी के जियो आप लोग जानते हैं, जियो और मॉर्फोलॉजी. जियो मीन्स अर्थ, मॉर्फोलॉजी मीन्स आकृति, भू आकृति. राइट नाउ द सरफेस ऑफ द अर्थ, द सरफेस ऑफ द अर्थ. फिर पढ़ना है ना सरफेस ऑफ द अर्थ को, कैसे पढ़े अभी? देखिए पढ़ाई हमेशा डिवाइड, कैटेगराइजेशन, डिविजन्स, उसी छोटे छोटे डिविजन्स को समझते समझते बड़े डिविजन तक आएंगे, बड़े डिविजन तक आएंगे. तो सरफेस ऑफ द अर्थ इज ए बिग ऑब्जेक्ट, ए वेरी कॉम्प्लिकेटेड ऑब्जेक्ट. ठीक है, व्हाट इज इट मेड अप ऑफ, वो किससे किससे बना है, अर्थ किससे किससे बना है. ठीक है, लिथोस्फीयर, एटमॉस्फेयर, हाइड्रोस्फीयर एंड बायोस्फीयर. तो सरफेस ऑफ द अर्थ किससे बना है? ठीक है, सो हियर द सरफेस ऑफ द अर्थ, जिसको हम कहते हैं मॉर्फोलॉजी, जियोमॉर्फोलॉजी, ये है, दिस इज मेड अप ऑफ लैंड फॉर्म्स. वो खास यही है जियोमॉर्फोलॉजी में. अब लैंड फॉर्म्स का शब्द आया है. अब कोई कहेंगे भाई व्हाट इज दी ऑब्जेक्ट ऑफ स्टडी इन द सब्जेक्ट ऑफ जियोमॉर्फोलॉजी, कोई प्रश्न पूछेंगे, तब आप सिंपली कह दीजिएगा लैंड फॉर्म्स. हो गया, जस्ट लाइक आपने कह दिया अर्थ, उसी तरह लैंड फॉर्म्स ये है. तो जियोमॉर्फोलॉजी में भाई व्हाट इज जियोमॉर्फोलॉजी, इट इज नॉलेज ऑफ लैंड फॉर्म्स. सरफेस ऑफ द अर्थ छोड़ दिया, लैंड फॉर्म्स पे आ गए. क्यों? क्योंकि सरफेस ऑफ द अर्थ इज मेड अप ऑफ लैंड फॉर्म्स. सरफेस ऑफ द अर्थ इज मेड अप ऑफ लैंड फॉर्म्स. क्यों इस लैंड फॉर्म्स कहा गया है? इसलिए कहा गया है, लैंड मीन्स भूमि, फॉर्म मीन्स शेप. ठीक है, और ये भू उपरितल, द सरफेस ऑफ द अर्थ, अनेक आकृतियों में है. एक आकृति नहीं, अनेक आकृतियों में है. तो उसके और उस आकृतियों को कहते हैं लैंड फॉर्म्स. लैंड फॉर्म, फॉर्म मीन्स आकृति. सो इसका लैंड फॉर्म, अब लैंड फॉर्म का डेफिनेशन हर चीज का बच्चों में बता रहा हूं कि बेसिक्स, फंडामेंटल्स बहुत ही स्ट्रॉन्गली अच्छा समझना है और मेमोराइज करना है. देन अभी प्रश्न है, सरफेस ऑफ द अर्थ इज मेड अप ऑफ लैंड फॉर्म्स, देर आर मेनी टाइप्स ऑफ लैंड फॉर्म्स. ठीक है, मेनी मेनी टाइप्स ऑफ लैंड फॉर्म्स. से फॉर एग्जाम्पल a plain is a landform, a river valley is a landform, a plateau is a landform. So landforms ko alag alag naam diya gaya hai, alag alag, right, namkaran diya gaya hai, right. So landforms, to ab koi puche definition, what is a landform puchenge, क्या बताएंगे, बताइए व्हाट इज अ लैंडफॉर्म. बना सकते हैं, बनाइए एकदम कोई. इज अ पार्ट ऑफ, यस, सरफेस ऑफ द अर्थ, यस, इट इज अ पार्ट, गुड, इट इज अ पार्ट ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ. वो एक अंग है, एक भाग है सरफेस ऑफ द अर्थ में. एंड व्हाट इज सरफेस ऑफ द अर्थ, सरफेस ऑफ द अर्थ इज अ पार्ट ऑफ द अर्थ. ठीक है, और से इट इज अ पार्ट ऑफ लिथोस्फीयर. तो इस तरह के फंडामेंटल्स को बहुत ढंग से पकड़ना है और उसको मेमोराइज करते हैं, मननम करते हुए आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है. व्हाई? बिकॉज कि आगे आगे नॉलेज डिपेंड्स अपॉन दिस फाउंडेशन, फाउंडेशन इन फंडामेंटल्स, फाउंडेशन इन फंडामेंटल्स. अगर ये स्ट्रांग हो जाए आपको बाकी सब्जेक्ट समझना तो बहुत आसान है. This is in fact a process, a sequence of learning. So now, so landform is a part, or कह दीजिएगा दूसरा शब्द है unit. दोनों बराबर है. और कह दीजिएगा element. A landform is an element of the surface of the earth. देखिएगा शब्द, element, unit, part, vocabulary एकदम आपको ये बहुत बढ़ाना है, हिंदी हो या अंग्रेजी हो.
एकदम वो आपको आंसर्स लिखने में बहुत ही फायदा करेगा, ठीक है. सो यू हैव टू इम्प्रूव योर वोकैबुलरी. भले हिंदी हो तो मैं चैलेंज करता हूँ, यू डोंट नो द एंटायर हिंदी डिक्शनरी. जानते हैं? नहीं जानते है ना. भले मदर टंग हिंदी हो, माई मदर टंग इज तेलुगु, आई डोंट नो द एंटायर तेलुगु डिक्शनरी. नो, प्रयास करना पड़ता है. प्रयास करना पड़ता है. तो प्रयास करके वोकैबुलरी को इम्प्रूव कर लीजिएगा. Right, your own mother tongue or English, whatever, Sanskrit, whatever. That helps you in expression, written expression, even spoken expression. And you can impress the others with the uses of your words. Right? Okay, leave it. मैं बहुत सारे unnecessary चीजें बहुत पढ़ाते रहता हूँ इस तरह के. ये बुरी आदत है. तो आप necessary समझे, ठीक है. तो अननेसेसरी समझे तो क्षमा करें, ठीक है. नाउ नाउ कम टू द लैंड फॉर्म. सो नाउ सरफेस ऑफ द अर्थ इज मेड अप ऑफ लैंड फॉर्म्स. एंड व्हाट इज अ लैंड फॉर्म? डेफिनेशन सुने हैं आप. नाउ व्हाट लैंड फॉर्म्स आर मेड अप ऑफ? दैट इज अ क्वेश्चन. एवरी वर्ड इज अ क्वेश्चन. What has a question is a question. ठीक है. Every word is a question, right? So now, what is a landform हो गया? What are landforms made up of? What is a landform made up of? वो किस किस से बने हैं? देखिए details पे आ रहे हैं हम. धीरे धीरे details पे आ रहे हैं. बड़ा object के एक details पे आ रहे हैं gradually. Earth है, then lithosphere है, then surface of the earth है, then landform है, then landform के बारे में. So landform is the smallest unit of the surface of the earth. देखिए ultimately हम पहले बड़ा बड़ा object से नीचे आए हैं, तब उसी नीचे के small unit से हम बड़ा object को we will put all these units together to make our big object. ये बहुत ही प्रिंसिपल है पढ़ाई में शास्त्र के. द लर्निंग ऑफ साइंस, राइट, जनरेशन ऑफ नॉलेज में एक प्रिंसिपल है, राइट. यू लुक नाउ, यू अंडरस्टैंड द बिगर ऑब्जेक्ट, और यू हैव ए पिक्चर ऑफ द बिगर बिगर ऑब्जेक्ट फर्स्ट, एंड इफ पॉसिबल ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, राइट, इट्स बिहेवियर, इट्स कंडीशन, हाउ इट इज चेंजिंग, थिंग्स लाइक दैट. Then come down it to its smaller parts. Then understand the smaller parts. Then put together all your understanding to understand the major object. To understand the bigger object, your object. Ye hai two way. You come from the bigger to the lower, and again from smaller you go to the bigger object. Then your study is progresses properly. मैं आपको यहां पर एक छोटी जस्ट डायग्रेशन है. वेस्टर्न साइंस में क्या चल रहा है? टू फाइंड द स्मॉलेस्ट पार्टिकल ऑफ मैटर. वो खोज है. जब से वो लोग बहुत अपना इंटेलिजेंस बढ़े हैं, जब से वो लोगों का शास्त्र नॉलेज बनाते रह गए हैं, बस तब से ही एकदम वो लोगों का ध्यान बिगर ऑब्जेक्ट पे नहीं है, वो लोगों का ध्यान है स्मॉलेस्ट ऑब्जेक्ट पे. वो पद्धति एक पद्धति है, मैं कहता हूं उतना अच्छा पद्धति नहीं है. मगर हमारा पद्धति क्या है? हमारा है, इसीलिए मैं अच्छा कहूंगा. हमारा पद्धति ये है कि पहले बिगर ऑब्जेक्ट को जितना तक संभव है समझ लीजिएगा, देन उसके स्मॉलर पार्ट्स को तक आइए, उस स्मॉलर पार्ट्स को भी समझिएगा, तब अगेन गो बैक टू द बिगर ऑब्जेक्ट टू कंप्लीट योर अंडरस्टैंडिंग. To complete your understanding. समझ गए हैं? ये दो स्ट्रीम्स है एकदम, टू जनरेट नॉलेज और टू लर्न अबाउट एनी ऑब्जेक्ट. टू मेथड्स ऑफ रिसर्च है. याद करना चाहें तो कर लीजिएगा, नहीं तो छोड़ दीजिए, कोई बात नहीं. ना हम क्या पॉइंट डिस्कस कर रहे थे, याद दिलाइए मुझे कोई. फॉर्मेशन ऑफ लैंड फॉर्म. लैंड फॉर्म, गुड. व्हाट इज लैंड फॉर्म मेड अप ऑफ?
What are landforms made up of? That is our question, right? Now, ये landforms में तीन important चीज है. तीन important चीज है. एक है the material composition. Material composition of that part of the earth, which we call a plane. एक plane. प्लेन को हिंदी में क्या कहते हैं? प्लेन को हिंदी में क्या कहते हैं? मैदान. प्लेन को हिंदी में क्या कहते हैं बताइए भाई? ये फ्लैट प्लेन. समतल. समतल. राइट. गुड. सो समतल प्रांत या प्रदेश या समतल भू आकृति, ठीक है? तो ये है material composition. It is made up of some material. It contains some material, right? वो आकृति पाया है material. एक material है. Without material, without matter, without material, there is no nothing. Yeah. So our body is a material. पंच पदार्थ, पंच भूत is made up of. The entire universe is made up of matter. हमने बहुत वो matter में क्या है हम कह चुके हैं. उसमें पंच पदार्थ है, पंच भूत है. The entire universe is made up of panchabhoot, right? So, ye landform mein number one, the material composition. Dekhiye aur detail pe aa rahe hain, the material composition. Finest particle pe aa rahe hain. Material mein kya kya hai? Number one, right? Then number two. Number two is the shape. पहले शेप को बता सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं. पहले शेप को ही आप सीक्वेंस में शेप में आइए, फॉर्म पे आइए, देन मटेरियल पे आइए. कोई गलत नहीं है, वो सब इनफैक्ट सही है. मैंने गलत किया हूँ मटेरियल के बारे में पहले जिक्र करके. तो आप पहले शेप पे आइए, डायमेंशंस, साइज, राइट? देन मटेरियल कंपोजिशन, द मटेरियल्स इट इज मेड अप ऑफ. तो मेटीरियल कंपोजिशन के बाद क्या क्या पदार्थ है, मतलब ये हिंदी में बताना है क्या क्या पदार्थों से वो बना है. भू पदार्थ, खाना पीना नहीं, भू पदार्थ. तो वो भू पदार्थों से बना हुआ है. देन द थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग कनेक्टेड विथ लैंडफॉर्म्स इज द प्रोसेस. द प्रोसेस, प्रोसेस के मतलब है क्रियाएं, प्रक्रियाएं. हिंदी में कहना है बहुत सारे क्रियाएं और प्रक्रियाएं होके वो मटेरियल एक शेप पाया है. वो क्या है? दिस इज इंपॉर्टेंट. नाउ इसमें क्या है? साइज एंड शेप, डायमेंशंस हम देखते हैं, हमारे आंखों के सामने है. गुड. पर कभी कभी आंखों के सामने भी है, वेरी सिंपल है, मगर बहुत ही कॉम्प्लेक्सिटी होता है. उस कॉम्प्लेक्सिटी को समझने में दिमाग खराब हो जाता है ना. एनालिसिस करना है तब समझना है क्या है. मैप, एक नक्शा बनाना है, मानचित्र बनाना है, तब मानचित्र के बनाने वक्त ही समझ में आएगा. और एक बार उसका चित्र बन जाए तब शायद और एक अच्छा समझ में आ सकता है. क्यों? क्योंकि वो बहुत बड़ा है, इंटरलिंकेजेस है. उस बड़े यूनिट को एक आप इकट्ठा एक बार में देख ही नहीं सकते हैं. तो दिखने लायक क्या प्रयास है वो मैप कीजिएगा, तब उस दिखने लायक छोटे कागज पे वो दिख जाएगा. तब मैप देख के समझ लीजिएगा, मैपिंग करते करते समझ लीजिएगा, मटेरियल निकाल दीजिएगा, एनालिसिस कीजिएगा, तब पदार्थ समझ लीजिएगा, ठीक है? सो मटेरियल सामने है, उसका जो भी उस मटेरियल में जो भी अंदर छिपा हुआ है वो एनालिसिस करके करेंगे, मैपिंग करके साइज एंड शेप पता चलेंगे. एक अपना टेबल पे ले आ रहे हैं लैंडफॉर्म को चित्र के रूप में और डेटा के रूप में, एनालिसिस करके डेटा के रूप में आप निकाल दिए हैं पदार्थों का कंपोजिशन क्या है उसका सब. एंड देन
मुझे जो दिखता नहीं है लैंडफॉर्म के साथ मगर बहुत इंपॉर्टेंट है, दैट इज प्रोसेस, दैट इज प्रोसेस, या उसको कहिएगा प्रोसेसेस। इसको हिंदी में मैं एग्जैक्ट शब्द जानता नहीं हूं, मैं बस ये कहता हूं क्रियाएं प्रक्रियाएं या शक्तियां, शक्तियां। वो क्या शक्तियां हैं, क्या क्रियाएं प्रक्रियाएं हैं जो उस मटेरियल को एक शेप दिया है, जिसको हम लैंडफॉर्म कह रहे हैं, लैंडफॉर्म कह रहे हैं, समझ गए? That is important, which is not seen. आंखों के सामने होते होते शायद दिख सकता है, कुछ कुछ दिखेगा होते होते, मगर हमारा हो चुका है, हिस्ट्री है, क्योंकि ऑलरेडी बन चुका है, वहां पर पड़ा हुआ है। अब हमारे साइंस है, अब हो गया हमारे सब्जेक्ट हिस्टोरिकल सब्जेक्ट है, क्योंकि वॉट एवर वी हैव अवर अर्थ सर्फेस ऑफ द अर्थ, they have come down passing through long history, long evolution, because of actions and reactions, right, of forces, of processes. समझ गए? या कोई डाउट है, कहीं डाउट हो एकदम तुरंत प्रश्न कीजिएगा, समझ गए हैं? So here ये जो दिखता नहीं है उसी में हमको हमेशा इंटरेस्ट होता है। जब भगवान दिख जाए ना, कोई किसी को इंटरेस्ट ही नहीं रहेगा, भगवान दिख जाए किसी को इंटरेस्ट नहीं रहेगा, इसीलिए दिखता नहीं है, थैंक गुडनेस, बने रहता है इंटरेस्ट, बने रहता है हमारे भक्ति, बने रहता है, दिख जाए ना नॉर्मल हो जाए, जस्ट लाइक आवर फ्रेंड, जस्ट लाइक आवर टीचर, कुछ जस्ट लाइक आवर पेरेंट्स, ब्रदर सिस्टर्स, दिख जाए बस, इसलिए इम्पोर्टेंट नहीं है। ये देखिएगा अभी नहीं दिख रहा है वो इम्पोर्टेंट है, हमेशा वही है, जो नहीं दिख रहा है वही खो जाएगा, क्योंकि यू वांट टू मेक योर लाइफ बेटर एंड बेटर, हैप्पियर एंड हैप्पियर, बस मकसद वही है, द अल्टीमेट मकसद ऑफ नॉलेज इज दैट, राइट? ओके, नाउ अब प्रोसेसेस, ये तीनों के सम्मेलन से ही संभव है लैंडफॉर्म, भू आकृति। सो अ लैंडफॉर्म इज अ पार्ट अ यूनिट ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ। अगर डेफिनेशन देना है भाई, कहीं इंटरव्यू में जाएंगे, इतना मेरे जैसे एक्सप्लेन करने के लिए वहां बैठेंगे, वहां कोई सुनने के लिए नहीं, भाग जाएंगे, आपको नौकरी नहीं मिलेगा। अल्टीमेटली यू हैव टू पुट योर अंडरस्टैंडिंग, you have to put your knowledge about your object or whatever after you study, you must put it in a very precise definition or give precise explanation, precise chota hona hai usme sab aana hai, theek hai? So definition, now let us define landform. So landform is a part or unit of the surface of the earth which is made up of distinct materials, because each landform is made up of distinct materials. So whatever you call landform, apne land bhukriti jisko aap keh rahe hain, wo uska ek khas material composition hai, khas apne distinct apne, so composed of distinct materials, and dekhiyega definition mein kya kya aa rahe hain, and shaped by a definite process or processes. देखिए तीनों आ गया, form आ गया, a unit of the surface of the earth composed of different materials, right, in a distinct form and shaped by, form मतलब shape, वो form कैसे आया, shaped by a distinct process or processes. कभी कभी एक process बना देती है, या कभी कभी बहुत सारे प्रोसेसेस शक्तियां मिलके काम करके एक लैंडफॉर्म को बनाते हैं, समझे? ये है लैंडफॉर्म का हिसाब। नाउ आवर सरफेस ऑफ द अर्थ इज रेडी टू स्टडी, और सरफेस ऑफ द अर्थ इज रेडी टू स्टडी, राइट?
ये पद्धति है, द स्मॉलेस्ट यूनिट इज लैंड फॉर्म. समझ गए हैं? एनी क्वेश्चंस? मुझे पानी पीना है. एनी क्वेश्चंस? आप अपने से लिख दीजिए कुछ, अगर कोई कुछ मुझे लिखना है, स्पेलिंग विलिंग कुछ जो भी चाहिए मैं यहाँ लिख दूंगा, कोई दिक्कत नहीं है. क्योंकि मैं लगभग 48 मिनट्स हो गया है, नाउ इट इज ऑलमोस्ट योर टाइम टू क्विज मी, टू क्वेश्चन मी. जितना जितना आप नोट डाउन किए हैं, कोई कुछ और डाउट हो किसी में, जो सुनने हैं, जो सुनते हैं उसी को डाउट आ सकता है, जो नहीं सुनते हैं तो डाउट नहीं आता है. ठीक है ना? दे कैन नॉट आस्क क्वेश्चन. वेट वेट. हाँ सर, हम पढ़ रहे हैं कि जियोमॉर्फोलॉजी हम इसलिए पढ़ते हैं क्योंकि हमको हमारी लाइफ हैप्पियर इजियर बनानी है, और मेन पॉइंट है कि हैप्पियर बनानी है. केवल जियोमॉर्फोलॉजी नहीं है, ज्योग्राफी पढ़ रहे हैं क्या, किस लिए पढ़ रहे हैं, कोई नौकरी मिल जाए, है ना? जी सर. और क्या, हर कोई हम पढ़ते हैं, दैट इज द अल्टीमेट ऑब्जेक्टिव ऑफ नॉलेज. मेरा कहना ये है, the ultimate, what is the ultimate objective of knowledge? To make life happier and happier, easier and easier, better and better. ये मेरा कहने का मतलब है. समझ गए हैं? कोई भी subject, कोई भी knowledge. या तो ताकि हम properly उस वस्तु को इस्तेमाल कर सकें, properly ख्याल करें, ताकि आगे भी वो जिंदा रहें, हमको फायदा देते रहें, और अगर नुकसान दे रहा है उस नुकसान को कैसे बचाएं, अगर उसको कंट्रोल करना है कैसे कंट्रोल करना है, नॉलेज चाहिए उसके बारे में. वो कैसे उस कंट्रोल्ड स्थिति में वो कैसे बिहेव करेगी, ये है नॉलेज. कोई नॉलेज, एवरी एंटायर नॉलेज, फर्स्ट बेसिकली वी ट्राई टू अंडरस्टैंड आवर ऑब्जेक्ट. We try to understand this universe. We try to understand our own objects of our own subjects. Ultimately, to get benefit out of it. वो understanding के बाद हम benefit शायद अब से ज्यादा ले सकते हैं. बिना knowledge जो कुछ फायदा ले रहे हैं, knowledge अगर पाए कुछ और फायदा ले सकते हैं. ये है मेरा कहने का मतलब. और बताइए. और मैं जो आगे पूछने वाली थी उसका जवाब था आपने मुझे अभी बीच में पहले दिया. अच्छा, मैं पूछने नहीं दिया. मैं पूछ, टीचर्स का बुरा आदत यही होता है, पूछने नहीं देते. मेरा जवाब बीच में मिल गया मुझे, अभी मैं पूछने ही वाली थी, लेकिन जो आपने मुझे अभी समझाया ना, तो मुझे मिल गया बीच में. गुड. तो इसीलिए बच्चों ध्यान से सुनना होता है, इतना कॉन्सेंट्रेशन से सुनना होता है, इसी को कहते हैं. इसीलिए कि विद्या में इम्पॉर्टेंट ये है, पहले शिष्य अपना कंप्लीटली कंप्लीट सरेंडर करना है गुरु को. कंप्लीट सरेंडर करने गुरु को मतलब क्या है, राइट? कंप्लीट सरेंडर करने का मतलब है आप कंप्लीट कंसंट्रेशन से सुनना है. श्रवणम प्रिंसिपल है, द फर्स्ट एंड द बेस्ट प्रिंसिपल ऑफ लर्निंग इज सुनना है. ऑफ कोर्स किताब आने के बाद वो हमारे पद्धति है सुनने का, अब वेस्टर्न पद्धति है पढ़ना है किताब. ठीक है, किताब में आ गया, मगर सुनना हैज गॉट इट्स ओन एडवांटेज, किताबों में मिलता नहीं उस तरह की. जैसा मैं पढ़ाया हूँ अभी, आई चैलेंज, मैं लगता है डब्बा बजा रहा हूँ, किताबों में नहीं मिलेगा, किताबों में नहीं मिलेगा. ढूंढिए और मुझे चिट्ठी लिखिए, मैं 1000 रुपये दे दूंगा एक एक को. जितने लोग ढूंढे, कॉपी मत कीजिएगा, एक का एक कम्युनिकेट मत कीजिएगा. ये है सुनने का मतलब, ये है गुरु को सुनने का मतलब, ये होता है किताबों से बियॉन्ड नॉलेज अगर पढ़ना है, गुरु से सुनना है. ठीक है, ओके. एनी हाउ, लीव इट. कंप्लीट सरेंडर, कंप्लीट कॉन्सेंट्रेशन के साथ अगर जो देखेंगे, जैसे आप सिनेमा देखते हैं, गाना याद हो जाता है, डायलॉग याद हो जाते हैं, और पढ़ाई गुरु जी के जो पढ़ा हुआ है याद नहीं आते. क्यों?
अरे सिनेमा इतना कंसंट्रेशन के साथ आप देखते हैं, उसी में मिल जाते हैं, लीन हो जाते हैं, मगर क्लास में आप लीन नहीं होते हैं लेसन में, समझे? ठीक है ना? गुड. एनी अदर एनी मोर, क्योंकि इसके बाद मैं थोड़ा पानी पी के नो क्वेश्चंस. चलिए अब आगे बढ़ेंगे. ठीक है, पानी, मैं एक मिनट बस, ज्यादा नहीं, पानी पी के आ जाऊंगा. ए बालक इधर आओ. राइट, मैं बस एक ग्लास पानी अभी आया नहीं है, आजकल के समय में बस आदत बन गया गर्म पानी पीने का. आ रहा है पानी, बिजली नहीं है. Yeah, I'm ready.
मैं अभी जो बताया था किताबों में नहीं मिलेगा, किताबों में दूसरे ढंग से मिलेगा, घबराना नहीं, ठीक है। अगर आप सुने हैं, किताब भी पढ़े हैं, फायदा है, दोनों मिला के आप अपना डेफिनेशन वगैरह अच्छा बना सकते हैं, समझ सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं। डोंट वरी भाई, किताबों में नहीं मिलता है, पढ़ा रहे क्या फायदा है, आखिर एग्जाम के लिए पढ़ना है, किताबों से ही पढ़ना है, दूसरे ढंग से मिलेगा, दूसरे सीक्वेंस से मिलेगा, तो अलग बात है। सो नाउ नेक्स्ट, जियोमॉर्फोलॉजी में पहले ही बच्चों ये जानिएगा कि जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ने से क्या फायदा है, ये पहले ही आप जान जाए ना, शायद उत्सुकता बढ़ेगी, शायद इंटरेस्ट बढ़ेगी सब्जेक्ट में, या एक मतलब समझ में आएगा मैं क्यों पढ़ रहा हूं, ठीक है। ऑफ कोर्स क्यों पढ़ रहे हैं, एग्जाम तो लिखना है, डिग्री पाना है, वो तो दूसरी बात है, मगर एक असली बात ये है कि अगर पहले ही समझ लें ये सब्जेक्ट इसलिए मैं पढ़ रहा हूं क्योंकि इस सब्जेक्ट में अगर मेरा नॉलेज बढ़ जाए, मैं इस तरह के फायदा दुनिया को दे सकता हूँ या अपने आप पा सकता हूँ, ये बात है, ठीक है ना। तो वो कुछ मैं बात अभी बताऊंगा कि ताकि आपको अवगत हो भाई आखिर इसमें फायदा क्या है, अदर देन गेटिंग डिग्री एंड ए नौकरी, ठीक है। तो हर कोई अगर केवल नौकरी के लिए प्रयास करेंगे, टोटली अनरिलेटेड टू व्हाट यू हैव स्टडीड, तो वो तो दूसरी बात है, नॉलेज का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा और लाइफ बेटरमेंट का कोई कंट्रीब्यूशन नहीं होगा, केवल आपका लाइफ नौकरी वजह से जो बेटर हो जाए हो जाएगा बस, बाकी नहीं। और ये देखिएगा इसमें जियोमॉर्फोलॉजी का ऑब्जेक्टिव मैंने बताया था, to reconstruct the history of the surface of the earth. क्यों history को reconstruct करना है? क्योंकि ये भी मैं बताया था, to completely understand it. ये understanding an object is important. और बच्चों को toy के बारे में understanding नहीं है, वो तोड़ देगा. और वैसे ही बच्चे अगर toy को आप पूरा समझाएंगे, निकाल के आपके पीछे पूरा निकाल देगा. दूसरी बात है, तो वी हैव टू अंडरस्टैंड अवर ऑब्जेक्ट थरोली, हाउ इट इज बिहेविंग इन डिफरेंट सिचुएशंस एंड कंडीशंस, बहुत बदलते रहता है, वर्ल्ड इज वेरी डायनेमिक, ठीक है। एंड सो अलग अलग स्थितियां उसके क्या क्या है, कैसे उसके अलग अलग स्थितियों में बिहेवियर है, बिहेव कर रही है, उस बिहेवियर से के चलते हमको क्या फायदा हो रहा है, हमको क्या नुकसान हो रहा है, अगर नुकसान हो रहा है कैसे नुकसान को प्रिवेंट करना, ये सब चीज एवरीथिंग। लाइक फॉर एग्जांपल कि मैथमेटिक्स है, किस लिए है मैथमेटिक्स, जो बचपन में डाउट आया है बेकार मैथमेटिक्स क्या है, किस लिए है? To explain this world. What is there in explaining the world? Yes, that is knowledge. That is an understanding which we require. Right? Which we require for what? To sustain it. To sustain it. Sustain it matlab jinda rahe ho, bane rahe ho, jivan bhi bane rahe, chalte rahe. Yeah. What is the ultimate objective? ये है, ये सब बिल्कुल जानकारी to sustain that, वो object बने रहे, number one, preserve रहे, क्योंकि वो बने रहेगा तो हम बने रहेंगे, right? Life will be sustained, otherwise वो नहीं बने रहेगा, life will totally be disappearing from the surface of the earth. And we are nowhere. If no plant and animal is there, we are not there. Well, and if we are not there, then there is no meaning of existence of the earth. But there is meaning
as long as plant and animal is there on the earth, earth is unique, no doubting it. ठीक है ना. सो एनी हाउ नाउ लेट अस सी कि ये प्रोसेसेस और क्रियाएं पावर्स जो भी कहा हूं, एक क्रियाएं प्रक्रियाएं मैं कहा हूं, प्रोसेसेस राइट, शक्तियां. और ये शक्तियां क्या है, फिजिकल शक्ति भी हो सकता है, फिजिकल मैकेनिकल पावर, या एक केमिकल रिएक्शन भी हो सकता है प्रोसेसेस में. सो प्रोसेसेस को हम डिवाइड किए हैं, द फिजिकल एक्शंस एंड केमिकल एक्शंस, या फिजिकल प्रोसेसेस एंड केमिकल प्रोसेसेस. फिजिकल प्रोसेसेस है जैसा बहुत जबरदस्ती करना, हैमर से तोड़ना इज अ फिजिकल प्रोसेस, इट इज अ मैकेनिकल प्रोसेस. ठीक है. देन केमिकल प्रोसेसेस, कुछ रिएक्शन होते हैं हवा के वजह से, मॉइस्चर के वजह से, कुछ बिकॉज द मटेरियल द अर्थ इज मेड अप ऑफ, इट इज केमिकली एक्टिव, इट इज नॉट इनर्ट इनएक्टिव, इट इज एक्टिव. सो एक्टिव मतलब है अगर आप इनको पिंच करेंगे तो आप रिएक्ट करेंगे. सो एनीथिंग दैट कम्स इन टच विद द मटेरियल राइट, इट विल रिएक्ट राइट, उस शक्तियों के अनुसार जो भी हो. सो ये रिएक्शन इज व्हाट इज कॉल्ड केमिकल एक्शन. नहीं तो टूट फूटना इन पीसेस बाय शीर मैकेनिकल फिजिकल प्रोसेसेस, दे आर प्योरली फिजिकल नॉट केमिकल. ठीक है. तो उस प्रोसेसेस को फिजिकल प्रोसेसेस कहते हैं, और केमिकल रिएक्शंस को केमिकल रिएक्शंस कहते हैं. कहीं कहीं एक होता है केवल फिजिकल एक्शंस, कहीं कहीं केवल केमिकल एक्शंस होते हैं, कहीं कहीं दोनों मिलके होते हैं. ठीक है. तो इसीलिए प्रोसेस के बारे में जब बात कहें कि नॉर्मली वन और मोर प्रोसेसेस आर इन्वॉल्व इन मेकिंग ए लैंडफॉर्म, मगर उसमें से डोमिनेंट प्रोसेस को लेके हम कहते हैं कि भाई इससे बना हुआ है राइट. सो ये जियोमॉर्फोलॉजी पढ़ाते वक्त आपके गुरुजन लोग डेफिनेटली कुछ ना कुछ ये शब्द बोलेंगे, जियोमॉर्फिक एजेंट्स, जियोमॉर्फिक एजेंट क्या है, कुछ नहीं, प्रोसेस ही एजेंट है. मगर ये एजेंट्स को कहते हैं दे विच इन फैक्ट कैरी and whose action we can see, chemical reaction we cannot see. Kuch ho raha hai padarth pe upar, moisture ki wajah se, we cannot see it. Right? So, the agents, usko kehte hain, those which we can see, those actions and reactions which we can see, if we can observe. Agar dekhenge to, paani behte huye, आप कणों को, बालू के कणों को किस तरह ले जा रही हैं, बालू के कण किस तरह के रोल रोल होके जा रहे हैं, देख सकते हैं आप देखना चाहें. मगर बालू में वो पानी के कारण कुछ रिएक्शन हो रहा है वो नहीं देख सकते. ठीक है. सो हियर प्रोसेसेस एंड एजेंट्स, ये शब्दों को सिनोनिमसली भी एक शब्द जैसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, अलग अलग शब्दों जैसा भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि इसमें कंफ्यूजन होते रहते हैं बच्चों को, इसलिए मैं बता रहा हूं जियोमॉर्फिक एजेंट्स या जियोमॉर्फिक प्रोसेसेस. ठीक है. सो जियोमॉर्फिक एजेंट्स क्या क्या है, ये जियोमॉर्फिक एजेंट्स हैं, देखिएगा, रनिंग वाटर, रनिंग वाटर, स्टैग्नेंट वाटर नहीं, खड़ा हुआ पानी नहीं. ठीक है. रनिंग वाटर, रनिंग वाटर का मतलब क्या है, और द लैंड भी रन कर सकते हैं लाइक ए शीट इन ए वैली, कन्फाइंड, कन्फाइंड मीन्स सीमित, एक कोई भूभाग में जिसको हम वैली कह रहे हैं, एक गड्ढा है, ए लो लैंड है विथ टू साइड्स, विथ ए लो लैंड विथ टू साइड्स, वर्टिकल साइड्स और स्लोपिंग साइड्स, द
right? Long, through which water is collecting and flowing. Into which water is collecting and flowing. बह रहा है, उसको नदी कह रहे हैं, वैली कह रहे हैं. मगर वही पानी अगर समतल पे एकदम लाइक ए शीट, लाइक ए फ्लड बह रहा है, लाइक ए फ्लड बह रहा है, तब उसको फ्लड कहते हैं. मगर लाइक ए थिन शीट, टेम्परेरली फ्लड नहीं है, हमारे घरों को डुबाया नहीं, हमारे पैर डूब रहा है बस, लाइक ए शीट देख रहे हैं, उसमें पूरा खचरा वचरा बह रहा है, पानी बह रहा है, लाइक ए शीट, नॉट इन ए वैली, ओवर द लैंड. ठीक है, उसको नदी नहीं कहते हैं. जो सीमित हो गया, लीनियर फ्लो है, अपना एक जगह में बह रहा है, देन उसको नदी कहते हैं या वैली कहते हैं. लैंडफॉर्म है, वो भी लैंडफॉर्म है. फ्लड प्लेन है, वो भी एक लैंडफॉर्म है, अलग लैंडफॉर्म. नदी अलग बनता है, उसका बनने का पूरा एवोल्यूशन अलग है, और ये प्लेन बनने का पूरा एवोल्यूशन अलग है. ठीक है, प्रोसेस अलग है, समझ गए. सो हियर ये प्लेन में जो बह रहा है उसको कहेंगे शीट फ्लो या ओवरलैंड फ्लो. ओवरलैंड फ्लो मतलब है फ्लोइंग ओवर द लैंड, नॉट इन द वैली. सो ए रिवर इज वाटर फ्लोइंग इन द वैली इज अ रिवर. बट वाटर फ्लोइंग, बिकॉज मैं वाटर एजेंट के बारे में बात कर रहा हूँ, वाटर फ्लोइंग ओवर द लैंड इज ओवरलैंड फ्लो और शीट फ्लड और शीट फ्लो. समझ गए हैं. सो एजेंट, एक एजेंट है जियोमॉर्फिक एजेंट, रिवर्स है, और एक बहुत ही पावरफुल एजेंट है ग्लेशियर्स, ग्लेशियर्स हिमानी नदियां. देन अनदर वेरी पावरफुल एजेंट इज विंड, हवा. हवा को देखते नहीं है मगर उसके एक्शन को हम फील कर सकते हैं, देख सकते हैं होते हुए भी. ठीक है, ओवरनाइट थोड़ा राजस्थान में चले जाइए, एक बस बहुत अगर तेज हवा चले और हट्स पूरा डूब जाएंगे बालू में, एक 200 फीट का टिब्बा खड़ा हो जाएगा, आप दफना जाएंगे वहीं रहेंगे तो. ऑल ऑफ सडन हो रहा है, एकदम ग्रेजुअल भी होता है, कुछ कुछ चीजें ऑल ऑफ सडन भी हो सकती है. ठीक है ना. सो ही अ विंड, अनदर पावरफुल एजेंट शेपिंग द अर्थ, एक्टिंग ऑन द अर्थ. ये सब they acted on the earth, पहले भी कर चुके हैं एक्शन, अभी भी हो रहा है, समझ गए. देन विंड के बाद आप हो गया वेरी इंपॉर्टेंट एजेंट, दैट इज ग्रेविटी. जिस आकर्षण, ग्रेविटी इज अनदर इंपॉर्टेंट प्रोसेस. पहाड़ के ऊपर एक पत्थर छोड़ दे, नीचे रोल करके आ जाएगा, क्यों आ रहा है, ग्रेविटी. न्यूटन का लॉस, उन्होंने लॉस ऑफ ग्रेविटी कैसे उन्होंने बताया, एप्पल गिरा है वो आकर्षण शक्ति. तो ग्रेविटी इज अनदर वेरी पावरफुल इंपॉर्टेंट एजेंट, राइट. देन अनदर इंपॉर्टेंट एजेंट वेव्स, tides and currents in the oceans, waves, tides and currents in the oceans near the land masses. बहुत अंदर का बात अभी छोड़िए, near the land masses, वो भी powerful agents है creating landforms, right. So like this आपका बहुत सारे physical एजेंट्स हैं जो जिसके वजह से भूमि बना है, बनते जा रहा है और बदलते भी जा रहा है, बदलते भी जा रहा है. ये प्रॉब्लम है हमारा, बने रहे तो कोई दिक्कत ही नहीं, बदलते जा रहे हैं. कुछ नेचुरल कॉजेस की वजह से भी बदलते जा रहे हैं और कुछ ह्यूमन वजह से भी
हमारे वजह से भी बदलते जा रहे हैं, ठीक है। सो अगर वो बदलाव पॉजिटिव है, वेरी गुड, वो बदलाव नेगेटिव है, बैड फॉर अस, हम मानते नहीं भाई बुरा हो रहा है, तो कैसे उसको भला बनाया जाए, बुरा ना होने दिया जाए, इट डिपेंड्स ऑन योर अंडरस्टैंडिंग ऑफ द ऑब्जेक्ट, इसलिए पढ़ते हैं, ठीक है। सो हियर इस तरह के पावरफुल जियोमॉर्फिक एजेंट्स है, और केमिकल प्रोसेसेस बहुत सारे हैं, और वो सभी केमिकल प्रोसेसेस प्रभावित होते हैं बिकॉज ऑफ द क्लाइमेट एंड द वेदर, क्लाइमेट एंड द वेदर, लॉन्ग टर्म वेदर कंडीशंस भी प्रभावित करते हैं केमिकल रिएक्शंस में, और इवन शॉर्ट टर्म वेदर एलिमेंट्स, वेदर एलिमेंट्स मटेरियल के ऊपर केमिकली एक्ट करते हैं, फिजिकली भी एक्ट करते हैं, फिजिकली भी एक्ट करते हैं, केमिकली भी एक्ट करते हैं, समझ गए। देन एक बार ये फिजिकली केमिकली सफर्ड मटेरियल, देखिएगा इसमें द फिजिकली केमिकली सफर्ड मटेरियल मतलब है वो बिल्कुल झेला है फिजिकल एक्शंस को, केमिकल एक्शंस को, मटेरियल झेल के क्या होगा, वीक हो गया, ठीक है। फिजिकल केमिकल एक्शंस को झेल के वीक हो गया मटेरियल, एक बार मटेरियल वीक हो गया, आप वीक हो गए, समझ लीजिए पहलवान है, गामा पहलवान वीक हो गया, क्या होगा, और आप जाके फुब्लो कर लीजिएगा, गिर जाएगा, नहीं मक्खी बैठा है कान नाक पे, उड़ा नहीं पाया, गामा पहलवान उड़ा नहीं पाया, वीक हो गया, राइट। सो हियर ऑल मटेरियल्स राइट सफर एक्शन ऑफ फिजिकल एंड केमिकल प्रोसेसेस इन्फ्लुएंस्ड बाय द वेदर एलिमेंट्स, वेरी इंपॉर्टेंट, जियोमॉर्फोलॉजी में दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, इसी ब्रांच को जियोमॉर्फोलॉजी में कहते हैं क्लाइमेटिक जियोमॉर्फोलॉजी, क्लाइमेटिक जियोमॉर्फोलॉजी। सो जियोमॉर्फोलॉजी में खास है द क्लाइमेट एंड वेदर एलिमेंट्स, दे कंटिन्यूअसली दे आर एक्टिंग ऑन द मटेरियल्स ऑफ द अर्थ, बिकॉज ऑफ विच क्या हो रहा है, मटेरियल्स सफर हो रहे हैं, सफर होके वीक हो रहे हैं, वंस वीक हो जाए मटेरियल, स्ट्रांग हो जाए बहुत कुछ कोई कर नहीं सकते, हमको भी हमारे हैमर को भी वो यील्ड नहीं होगा, हमारे हैमर से भी टूटेगा नहीं, तोड़ नहीं पाएंगे, मगर अगर वेदरिंग होके मतलब है कि वेदर इफेक्ट होके वीक हो गया, तो हैमर क्या है, आप उंगली से उखाड़ दीजिएगा, उखड़ जाएगा, ठीक है। हम भी एक जियोमॉर्फिक एजेंट है क्योंकि उखाड़ रहे हैं ना, तो जियोमॉर्फिक एजेंट्स क्या काम करते हैं, उखाड़ने का काम करते हैं और ट्रांसपोर्ट करने का काम करते हैं, ले जाने का काम करते हैं, और वो उखाड़ देंगे जो वीक मटेरियल जो भी हो उसको उखाड़ेंगे, उससे वीक मटेरियल जो जो एजेंट है उससे पावरफुल मटेरियल वहां अगर पड़ा हुआ है उसको कुछ नहीं कर पाएंगे, मगर उससे वीक, उससे स्मॉल फोर्स, एजेंट का फोर्स अधिक, मटेरियल का फोर्स कम, चिपका हुआ है मगर वो भी वो चिपका हुआ बहुत ही बढ़िया चिपका हुआ है, वीक नहीं बना है, वो उसको कोई कुछ नहीं बिगाड़ सकते, मगर एक बार अगर वीक हो गया आसानी से डिसएंगेज हो जाएगी उन्हें से, एजेंट से ही काम करते हैं। सो केमिकल एक्शंस एंड फिजिकल एक्शंस ड्यू टू वेदर एलिमेंट्स, वेदर एलिमेंट्स मीन्स हमारे मौसम, डेली टेम्परेचर, मॉइस्चर, डायगोनल चेंजेस, ठीक है, then solution activity, water acting as a acid over some rocks, not all rocks, in some rocks, salt acting on some materials of the material earth, right, moisture acting on the materials of the earth, water acting on the materials of the earth. So ye sab chemical reactions and physical actions hone ke baad
जब मटेरियल वीक हो जाए तब एजेंट्स काम करते हैं, उसको निकालते हैं। समझ गए हैं? ये है काम हो रहा है जियोमॉर्फोलॉजी में, डायनेमिक। सो द सरफेस ऑफ द अर्थ हैड बीन एक्टेड अपॉन बाय द प्रोसेसेस एंड इज स्टिल बीइंग एक्टेड अपॉन बाय द प्रोसेसेस, क्योंकि पुराने जमाने में भी वेदर था, अभी भी वेदर है। शायद पुराने जमाने में इंटेंसिटी कम हो या ज्यादा हो आज के तुलने में, बस यही फर्क है, बाकी सब चीज होते रहा और हो भी रहा है। एंड एजेंट्स पुराने जमाने में भी था, हिस्ट्री में भी, 4000 साल पहले भी, 1 मिलियन साल पहले भी था, अभी भी है। मे बी इंटेंसिटी, मतलब है पावर, मैग्नीट्यूड ज्यादा है। अगर आजकल 200 किलोमीटर पर आवर मैक्सिमम विंड स्पीड्स हो रहे हैं साइक्लोन्स में, मे बी पिछले जमाने में कभी 1 मिलियन साल पहले 1000 किलोमीटर स्पीड से पर आवर बहाव ब्लो किया हो, वेरी पावर। तो ये तारतम्य होने का संभावना है, हुआ है, मगर जो भी प्रोसेसेस पहले भी काम कर चुके हैं और वो अभी भी प्रोसेसेस है, वो काम कर रहे हैं। एंड द अर्थ सरफेस हैड बीन चेंजिंग, वी आर आल्सो वन ऑफ द एजेंट्स। समझ गए? सो हियर, इसी को आपके गुरुजन लोग पढ़ाएंगे, वेदरिंग प्रोसेसेस, वेदरिंग प्रोसेसेस। या वेदरिंग का सिंपल यही है भाई, आप धूप में खड़े हो जाइए। धूप में खड़े हो जाऊं मैं गर्मी में, लू के समय में मर जाऊंगा, 10 मिनट एक्सपोज हो जाए, घर आके ठंडा पानी पी ले, खत्म हो गया। फिजिकल एक्शन भी हो गया, केमिकल एक्शन भी हो गया। घर आके ठंडा पानी पी लिया, केमिकल एक्शन, और वहाँ फिजिकल एक्शन, इसको भी फिजिकल एक्शन कह सकते हैं। हो गया, कोलैप्स हो गया, मर गए, क्यों? वेदरिंग हुई, बॉडी सफर्ड बिकॉज ऑफ वेदर, एलिमेंट्स ऑफ द वेदर। धूप ज्यादा हो गया, दैट इज टेम्परेचर इज वन एलिमेंट ऑफ द वेदर, धूप ज्यादा हो गया, मर गए, वीक हो गए, मर गए। बस उसी तरह के मटेरियल्स ऑल्सो सफर बिकॉज ऑफ एक्शंस ऑफ वेदर एलिमेंट्स, इसी को वेदरिंग कहते हैं। द सफरिंग ऑफ, दूसरे शब्दों में इसको कह सकते हैं, द सफरिंग ऑफ अर्थ मटेरियल्स एंड बिकमिंग वीक is a weathering process. समझ गए? एक definition आपके textbooks में दिया जाएगा, ठीक है? The actions of weather elements or the rocks making them weak is weathering. ठीक है? ये इसी को weathering processes करके आपको पढ़ाया जाएगा। So weathering होने के बाद ये एजेंट्स उसको पकड़ के, प्लक करके, उखाड़ के ले जाते हैं। इसी प्रक्रिया को कहते हैं इरोशन एंड ट्रांसपोर्टेशन, वेरी इंपॉर्टेंट इन जियोमॉर्फोलॉजी। ये शब्द इरोशन शब्द जो है इज वेरी इंपॉर्टेंट वर्ड, क्योंकि पूरा चेंजेस ऑन द सरफेस ऑफ द अर्थ आते रहे, अभी हो रहा है और होंगे फ्यूचर में, इट इज बिकॉज ऑफ दिस इरोशन। अगर मेटीरियल सफर होगी वही बने पड़े रहा तो कुछ नहीं होगा, नो चेंज। मेटीरियल सफर हो रहा है, वेदर हो रहा है, वेदर होके वीक हो रहा है, और उसको जियोमॉर्फिक एजेंट्स उखाड़ रहे हैं। उस उखाड़ने का प्रक्रिया को कहते हैं इरोशन, और कैरी करने का प्रक्रिया को कहते हैं कोई एजेंट, एक विंड, एक कण को उठा के 1000 किलोमीटर ले जा रहा है, उसको ट्रांसपोर्टेशन कहते हैं। Because of this erosion and transportation, the Earth's surface is changing. That means landforms are changing. अगर बुनियादी कारण क्या है? Weathering, पहले weathering. The next क्या है? Next है erosion and transportation by geomorphic agents. By geomorphic agents. ध्यान दीजिए। So, ये इरोशन शब्द को भूलिए मत, आप और भी पढ़ेंगे डेनुडेशन करके, वो अभी मत पूछिएगा,
बाद में आपके गुरुजन लोग पढ़ाएंगे समझाएंगे, ठीक है। सो ये फंडामेंटल है, बेसिक है, वेदरिंग इरोजन एंड ट्रांसपोर्टेशन, समझ गए। सो वेदरिंग डिटेल में आपके गुरुजन लोग पढ़ाएंगे, कोई दिक्कत नहीं, मगर मैं एकदम फंडामेंटल्स ये टच कर रहा हूँ, ठीक है। सो नाउ इरोजन ट्रांसपोर्टेशन, अब मैं आपको कहा था मैं थोड़ा इससे क्या पढ़ने के बाद इस नॉलेज का क्या फायदा होने वाला है राइट वो थोड़ा कुछ मैं अभी डील करूंगा, राइट ओके। सुनिए कि पानी हर जगह सरफेस वाटर नहीं मिल रहा है, मतलब है एक तालाब हो, एक कुआं हो, एक कैनाल हो, एक नदी हो, है क्या हर जगह हर किसी के लिए, हर घर में, हर गांव के लिए ना? नहीं है। या स्टोरेज रख सकते हैं, अगर वो भी नहीं है स्टोरेज कितना है, दिसंबर तक सूख जाएंगे पूरा तालाब पूरा टैंक टैंक, तो क्या करेंगे कुआं, ठीक है। सो कुआं भी हर जगह खोद लीजिएगा पानी नहीं आएगा, बोर हर जगह लगा दीजिए पानी नहीं आएगा, एक अपने घर में आ रहा है पानी और दूसरे के घर में नहीं आ रहा है, बस 10 गज के बाद 10-15 गज के बाद बोर लगाया राइट वहां पानी नहीं आया, आपके यहाँ 10 फीट में कुआं खोदे हैं पानी लग गया, अच्छा वाटर कॉलम है, ठीक है ना, इतना वाटर कॉलम है 1 फुट 2 फुट 3 फीट, मगर 60 फीट खोदा है बगल वाले तभी कुछ पानी निकला है, मगर खारा पानी निकला है बस बगल में ही, ठीक है। या होना नहीं होना, अच्छा पानी खारा पानी, कम गहरे में ज्यादा गहरे में, ये सब इट इज ऑल बिकॉज ऑफ ज्योमोर्फोलॉजी। तो अगर आप ज्योमोर्फोलॉजी को समझेंगे द सरफेस ऑफ द अर्थ को, तो इंटीरियर डिटेल्स भी अप टू सर्टेन डेप्थ आप इंटरप्रेट अनुमान लगा सकते हैं विथ ए गुड रिजल्ट। अनुमान जोश ज्योतिष जस्ट लाइक ज्योतिष, आपका हाथ देखेगा चेहरा देखेगा कुछ पूछेगा पीछे के बारे में हिस्ट्री के बारे में, आपके दादा क्या है परदादा क्या है आपके बाप क्या है आपके भाई क्या है, तब कहेगा कि भाई हाँ आप फॉरेन जरूर जाएंगे, क्यों, दादा फॉरेन में थे, बाप फॉरेन में थे, भाइया फॉरेन में थे, तब तो हिस्ट्री हेल्प्स में टू प्रेडिक्ट द फ्यूचर टू प्रेडिक्ट द फ्यूचर, सो इसीलिए हिस्ट्री समझना है, ठीक है। हिस्ट्री समझेंगे कंप्लीट अंडरस्टैंडिंग होगी देन यू कैन प्रेडिक्ट अबाउट द फ्यूचर बिहेवियर of that landform and you can take advantage of that. So now pani hi ki ground water bore karna hai, kahan bore karu taki paisa waste na ho jaye, bore karne ke baad bhai nahi aaya 1 lakh rupaye kharch ho gaya khatam, 1 lakh 2 lakh kharch ho gaya, gareeb ho gaya, gareeb aadmi hai, loan leke bore shuru kiya hai right aur pani nahi nikla hai, bas abhi debt ridden ho jayega, बैंक वाले आ जाएंगे तो वे खेत ले जाएंगे बस गया, मगर अगर उसे शुर हो जाता है पानी नहीं है ऑलमोस्ट 90% भी शुर हो जाता पानी नहीं है तो नष्ट नहीं होगा भाई अब किसी ने कोई कोई अल्टरनेटिव सोचना पड़ेगा, पानी यहाँ बोर करने से फायदा नहीं, ठीक है। तो ये सब है, ये पानी ये समझ लीजिएगा, एक समय एक गहराई पे नदी बहा है, वैली है सरफेस देखने के लायक हमारे दादा परदादा के समय पे नदी बहा है, मगर आपके समय तक नदी पट गया, choked, silted up, silting हो गई, choke हो गई, पानी कम हो गई, river is dead now, उसके ऊपर आपका खेती है, उसके ऊपर आपका खेती है, ठीक है। और रिवर बेड में जहां आपको पता चला दिस वॉज वन ओल्ड रिवर बेड होता था, ऊपर तल में संकेत मिलते हैं, एडवांस आप पढ़ेंगे आगे आगे पीजी में आएंगे समझेंगे, ऊपर तल में संकेत मिल गया, बहुत सारे तरह से आप देख लिए संकेत मिल गया और आप इंटरप्रिटेशन से निर्धारित कर दिए
दिस इज वन ओल्ड रिवर बेड, ठीक है, वहां पर आप बोर लगाइए, खूब पानी निकलेगा। खूब पानी किस लिए निकल रहा है? अभी पानी बह रहा है, थोड़ी पानी वहां है, क्यों है पानी? क्योंकि रिवर बेड में कोर्स बालू होता है, जहां कोर्स बालू जहां है प्लेन्स में, प्लेन्स का बात बता रहा हूं, राइट, ये प्लेन्स में वहां पर पानी रहना ही रहना है। क्यों भाई, व्हाट इज द लॉजिक? कोर्स सैंड ग्रेन्स के बीच में पोर स्पेसेस होते हैं, पोर स्पेसेस होते हैं, उसी पोर स्पेसेस में ग्रेन और ग्रेन के बीच में खालियां, उसको पोर स्पेसेस मैं कह रहा हूं। अगर वो खाली रहता है, उस खाली में पानी रहता है, ये मत समझेगा सैंड ग्रेन के अंदर पानी रहता है, नो, क्ले है, क्ले मिट्टी, बहुत ही फाइन ग्रेन, वो पानी को पी लेता है, उसके अंदर पानी रहता है कि बाहर पानी नहीं रहता है? अंदर बहुत पानी रहता है, मगर वो पानी आपको मिलेगा नहीं, जहां क्ले है वहां पानी नहीं मिलेगा, बोर में बोर ब्लॉक भी हो जाएगी, पकड़ लेगी, ठीक है, मगर जहां बालू है, रिवर बेड का बालू, ठीक है, वहां पोर स्पेसेस है, खालियां हैं, उस खालियों में पानी रहा है। वो पानी कहां से आया? पुराना नदी के पानी समझ रहे हैं, थोड़ी ऊपर से पर्कुलेट होके होके वहां पहुंच के वहां खालियों में रहा है। नीचे क्ले लेयर होता है तो नीचे नहीं जा पाता है, वहां रह जाएगा। अगर वो बालू और है, गहरा है, वो नीचे चला जाता रहेगा, चला जाता रहेगा, चला जाता रहेगा, तब तक चला जाता रहेगा, फिर पूरा सैचुरेट ना हो जाए, तृप्त ना हो जाए वो, तब तक वो चला जाता है नीचे और पानी रहता है, वो पानी आपको बोर में आएगा, उसी रिवर बेड में, पुराना रिवर बेड विथ बालू, वो पानी खूब मिलेगा। अगर वो ही क्ले है तो पानी नहीं मिलेगी, समझ गए? सो ही है कि उस तरह के फायदा रिवर सैंड, रिवर बेड, उसी मैं आपको ये भी बता रहा हूं, अगर बालू है, बालू में जब बालूई मटेरियल है तो उसमें गन्ना अच्छा होता है, क्ले बालू में, क्ले मिट्टी में गन्ना अच्छा नहीं होता है, ठीक है, रस भी निकलता नहीं है, होता है रस निकलता नहीं, नहीं तो मिठास नहीं होता है, शुगर यील्ड कम होता है, ठीक है। सो हियर इवन द क्ले में धान होगा, शुगर केन नहीं होगा, मगर जहां बालुई मटेरियल है शुगर केन होगा, धान नहीं होगा, ठीक है। बस तो धान क्यों डालोगे बालू की जगह में, बालू के खेत में, बालुई खेत में धान क्यों उगाओगे? धान उगाना है बहुत पानी चाहिए, पानी नष्ट होता है बालू के, बालुई मिट्टी में, राइट। तो इसीलिए जहां गन्ने लायक है गन्ना रेज कीजिएगा, बालू वाला गन्ना लायक है, क्ले, द क्ले सॉइल्स देयर धान लायक है, अगर इधर धान उधर गेहूं या गन्ना डालेंगे नहीं होने वाला है, नुकसान होने वाला है, ठीक है ना। सो ही पदार्थों के स्टडी इस तरह के हम इस्तेमाल कर सकते हैं, कहां कहां क्या है, उससे कैसा फायदा पाए, ठीक है। तो नेक्स्ट है कि आपको एक छोटा सा उदाहरण देखिए, फायदा क्या हुआ, फायदा हुआ या नहीं हुआ, बस उसी तरह के बहुत सारे नॉलेज को आप अप्लाई करके फायदा पा सकते हैं, इसी को कहते हैं एप्लीकेशन ऑफ साइंस फॉर प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस, एप्लीकेशन ऑफ साइंस फॉर प्रैक्टिकल सॉल्यूशंस बहुत सारे होते हैं, ठीक है। मैं एक उदाहरण बता रहा हूँ, इसी को कहते हैं अप्लाइड ज्यूमरफोलॉजी, अप्लाइड ज्यूमरफोलॉजी एप्लीकेशन, बिल्कुल, ठीक है। सो देखिएगा कि गोल्ड कहाँ मिलेगा, एक बड़ा प्रश्न है, गोल्ड एकदम, तो गोल्ड कहाँ मिलेगा? अमेरिका में एक अफवाह फैल गया कि अरे भाई रिवर बेड में गोल्ड ही गोल्ड है,
रिवर बेड में गोल्ड ही गोल्ड बह रहा है, जैसे हमारे सोन नदी में बहता था गोल्ड, एकदम नगेट्स बहते थे रिवर बेड में ही एकदम, ठीक है। सो आप गोल्ड है, इट इज रिवर बेड में बह रहा है, तो ठीक है भाई हमारे लोग ऐसा लोग है, ठीक है, रिवर बेड में जो जितने रिवर बेड्स हैं, वैली बेड्स हैं, खोज लिया, छान लिया, गोल्ड निकाल दिया, बट गए गोल्ड, एक एक के 500-100 किलो, और कहाँ से आएगा बताइए, और चाहिए, मुझे 100 किलो मेरे पास है, मुझे और चाहिए, मैं बहुत दुराशा आदमी, ठीक है, तो और चाहिए कहाँ से आएगा। हाँ मैं कहूँगा आएगा ओल्ड रिवर बेड्स है, ओल्ड रिवर बेड्स, बरीड रिवर बेड्स, जो अभी पानी नहीं बह रहा है, एक समय सोना बहा था उसमें और दफन गया हो गया, राइट, मगर अब उसको खोदोगे रिवर बेड को पहचान के, तब सोना मिलेगा आपको, ये है, ठीक है। सो हियर एवरी सब्जेक्ट नॉलेज कैन बी अप्लाइड टू डिराइव सम एडवांटेजेस, टू डिराइव सम बेनिफिट्स, उसी को कहते हैं एप्लीकेशन ऑफ नॉलेज, अप्लाइड जीमोर्फोलॉजी। जीमोर्फोलॉजी में भी इस तरह की जीमोर्फोलॉजी डायमंड्स पाने में कैसे मदद करेगा, बहुत सारे ये है सूचियां हैं, राइट, जो आपको सूचना दे सकते हैं, आपको संकेत दे सकते हैं, और उसमें से जीमोर्फोलॉजी भी एक सब्जेक्ट है, तो आपको संकेत दे देगा, हाँ यहाँ डायमंड्स मिल सकता है इस कारण, और इस कारण यहाँ पर सोना मिलेगा, और इस कारण यहाँ पर पेट्रोल मिलेगा, इस कारण यहाँ पर पानी मिलेगा, ये अप्लाइड नॉलेज, समझ गए। सो यही अप्लाइड नॉलेज के लिए, एप्लीकेशंस के पर्पस के लिए सब्जेक्ट को आपको समझना है, पढ़ना है, ठीक है, तब आप उसको उससे फायदा उठा सकते हैं। सो साइंस इज अप्लाइड, सो ज्योग्राफी हैज मेनी एप्लीकेशंस, जियोमॉर्फोलॉजी हैज मेनी अदर एप्लीकेशंस, which give us benefit, which give us benefit. और बताइए कुछ questions वगैरह हैं। मैं एक बस इसको कहते हैं मोनोलॉग, मोनोलॉग चल रहा है, केवल मेरे तरफ से ही आपके तरफ तक आवाज़ जा रही है, इसी को कहते हैं मोनोलॉग, ठीक है, ये मैं पसंद नहीं करता हूँ, तो डायलॉग होना चाहिए, बताइए। स्टूडेंट इफ यू हैव एनी क्वेश्चन प्लीज आस्क, बहुत वैल्यूएबल चीजें मिल रही है, आप पूछें और ऐसे शांत ना रहें सर, बहुत कुछ चीजें बता सकते हैं, आपकी उम्मीद से ज्यादा चीजें बता सकते हैं, आप कुछ क्वेश्चन करेंगे तो उसकी एक क्वेश्चन से चार चीजें आपको पता चलेगी, तो प्लीज। हाँ एग्जैक्टली एग्जैक्टली, अगर एक क्वेश्चन शुरू करेंगे उसमें से एक 10 आंसर्स निकल सकते हैं, या 10 सवाल और पैदा होंगे, और 20 आंसर्स और निकल सकते हैं कोई भी, या देखिए क्वेश्चन पूछना भी आसान काम नहीं है, ठीक है ना, कि तो आप लोग ये जरूर समझिएगा कि क्वेश्चन राइज हो जाए कोई बात पे, एवरी वर्ड कैन रेज ए क्वेश्चन, एवरी वर्ड कैन रेज ए क्वेश्चन, आप लोग इस तरह के होना है, टीचर से, टीचर के मुंह से शब्द निकल गया, क्वेश्चन पूछना है, सर व्हाट इज दैट, डन कर लीजिएगा, एनी एनी क्वेश्चंस और कुछ लाइट डालें आप। अच्छा नेबुलर हाइपोथेसिस, देखिएगा यूनिवर्स के इवोल्यूशन में, यूनिवर्स के आविर्भाव, द बर्थ ऑफ यूनिवर्स, द बर्थ ऑफ यूनिवर्स, राइट, मैं आपको बता दूं कि फर्स्ट देर इज स्पेस, अंतरिक्ष, देर इज स्पेस, देर इज शून्य, ठीक है, उस शून्य में जो भर के रह रहा है, वो शून्य को भरा है, राइट, दैट इज योर यूनिवर्स, राइट। नाउ कैसे भरा है, कैसे था पहले, सो हमारे मॉडर्न फिजिक्स एज वेल एज और एंशियंट नॉलेज सेज दैट
this universe existed as a highly dense, concentrated material. उस कॉन्सेंट्रेटेड में कितना तक कॉन्सेंट्रेट हो गया है, कितना डेंसिटी का है पदार्थ है कि स्मॉल पार्टिकल में जो आजकल का एक्सपैंडेड यूनिवर्स है कंडेंस होके राइट कंप्रेस होके एक स्मॉल माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल बन गया राइट दैट इज यूनिवर्स दैट पार्टिकल इज यूनिवर्स माइक्रोस्कोपिक बहुत बहुत अजीब लगता है कृष्ण माया जैसा लगता है माइक्रोस्कोपिक कह रहे हैं इतना ब्रह्मांड इतना पदार्थ और कह रहे हैं वो पूरा कंडेंस हो गया एज अ स्मॉल माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल ठीक है वेरी पिक्यूलियर बट साइंस साइंटिस्ट ऑल्सो से दिस एक्सेप्ट दिस दैट वाज द स्टेट ऑफ द यूनिवर्स एट वन टाइम एंड देन There was explosion. There was so-called Big Bang. There was explosion, a Big Bang, right? बहुत बड़ा धमाका विस्फोट. उससे वो this you condensed into this very microscopic particle, right? It exploded, विस्फोट हो गया. Then वही condensed matter फैल गया. Like a cloud, like a पूरा जैसा आपका बादल है और जैसा फिकलते हैं जैसा शेप बदल जाते हैं और जैसा है गैसियस स्टेट में है वाटर वेपर के स्टेट में है वाटर वेपर के कणों से बना है उसी तरह के क्लाउड ऑफ मैटर बन गया द क्लाउड ऑफ मैटर ह्यूज क्लाउड ऑफ मैटर राइट So that cloud of matter, it started condensing into smaller objects. So usko nebula kehte hai, us cloud ko, the cloud of cosmic dust is called nebula. A cloud of cosmic dust is called nebula. So wo us उस कॉस्मिक डस्ट के क्लाउड एक सिस्टम बन गया सोलर सिस्टम वही क्लाउड ऑफ मैटर कंडेंस होके वही क्लाउड ऑफ मैटर कंडेंस होके राइट नजदीक आके कंडेंस होके स्मॉलर स्मॉलर ऑब्जेक्ट्स बन गया वही है सोलर सिस्टम ओके ठीक है इसीलिए उसको कहते हैं निबुलर हाइपोथेसिस Sir, one more question, sir. Sir, one student want to ask, sir, about the isostasy. Achha, dekhiye, isostasy means equal pressure. Equal pressure. Bhumi pe balance hona hai. Pressure equal. Pressure equal hona hai. Bhumi pe koi pahad hai. Just, wo pahad ko agar balance hoke rehna hai. Samjh lijiye. वो पहाड़ को बैलेंस होके रहना है सो उसके ऊपर से लेके एक लाइन खींच लीजिएगा सेंटर ऑफ द अर्थ तक उसके ऊपर से लेके सेंटर ऑफ द अर्थ तक खींच लीजिएगा एक लाइन उस लाइन पे ऊपर से लेके सेंटर ऑफ द अर्थ तक जितना वेट है कॉलम वेट 4-5 सेंटीमीटर डायमीटर ले लीजिएगा 4-5 सेंटीमीटर डायमीटर पहाड़ के एवरेस्ट के पहाड़ से ऊपर से अंदर से खोदते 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 एक कोर निकाल दीजिए सेंटर तक उस कोर को आप वे कीजिएगा उस कोर को आप तोलिएगा कितने केजी 1000 केजी है ना उसके बगल में भी उसके बगल में नीचे आ जाइए एवरेस्ट पहाड़ के नीचे आ जाइए नीचे आके वहां पर आप इसी तरह के कोर एक निकाल दीजिएगा 4-5 सेंटीमीटर के व्यासार्ध में ठीक है उसको तोलिएगा सेंटर तक सेंटर ऑफ द अर्थ तक उसको खोज लीजिएगा उसको तोलिएगा अगर वो भी 1000 किलोमीटर 1000 टन है
ये एवरेस्ट पहाड़ के ऊपर से सेंटर तक 1000 टन मटेरियल, मगर अब एवरेस्ट के नीचे आ गए, आप नीचे से कोर बनाए सेंटर ऑफ द अर्थ तक, वो भी 1000 टन। कैसे? वो भी 1000 टन। बैलेंस है ये, उस तरह का बैलेंस रहे तो अर्थ स्टेबल रहेगा, समझ गए हैं? उस तरह के बैलेंस को अचीव करता है अर्थ, अगर नहीं है तो जहां नहीं है अनस्टेबल होता है, जहां है बैलेंस, मतलब अगर ऊंचाई से लेके सेंटर ऑफ द अर्थ तक और यहां कोई नीचे से लेके सेंटर ऑफ द अर्थ तक एक ही वेट हो जाए, कॉलम वेट, तब उसको कहते हैं आइसोस्टेसी बैलेंस, इक्वल प्रेशर। अगर जहां वो नहीं है, जहां वो नहीं है तो वहां इम्बैलेंस होगा। अब आप प्रश्न यह कीजिएगा, सर एवरेस्ट पहाड़ के ऊपर से सेंटर ऑफ द अर्थ कैसे 1000 टन और फिर नीचे से 8 किलोमीटर घटा दीजिएगा, लगभग 8 किलोमीटर है ना, 8 किलोमीटर घटाइए फिर भी आप कह रहे हैं 1000 टन मटेरियल, हो सकता है क्योंकि यहां पर सांद्रता डेंसिटी अधिक है, घनता, सांद्रता कहिएगा, घनता कहिएगा, डेंसिटी कहिएगा, ये अधिक है नीचे के पदार्थ में और वो पहाड़ के ऊपर से नीचे गया है सेंटर ऑफ द अर्थ, भले बहुत लंबा कॉलम है वो लाइट मटेरियल है, घनता कम है, सांद्रता कम है, इसीलिए दोनों बराबर 100 टन तोल में आया तब बैलेंस बनी। तो इसी तरह के पहाड़ों में जहां पहाड़ हैं दैट इज लाइटर मटेरियल, जहां नीचे हैं दैट इज डेंसर मटेरियल, तो बैलेंस होके अर्थ में एक आइसोस्टेसी स्थापित होता है, जहां स्थापित होगा वहां पर बैलेंस है, स्टेबल है, जहां नहीं होगा इम्बैलेंस बना रहेगा, ठीक है? इम्बैलेंस मतलब मूवमेंट, समझ गए जी? थैंक यू सर। सर वन मोर क्वेश्चन, जो डेविसियन फ्लेवियल साइकिल ऑफ इरोजन है, एक बच्चा रिवर के बारे में जानना चाह रहा है कि कैसे 3 स्टेजेस बनती है, हाउ 3 स्टेजेस आर फॉर्मड। अच्छा अच्छा, देखिएगा ऐसे एक रिवर एक एग्जांपल के तौर पे ले सकते हैं, रिवर लेने की जरूरत नहीं है। एक डेविस कहते हैं, डेविस ट्राई टू एक्सप्लेन द इवोल्यूशन ऑफ द सरफेस ऑफ द अर्थ, उसके थ्योरी के हाइपोथेसिस है, उसको हाइपोथेसिस कहते हैं, थ्योरी नहीं कहते हैं, मतलब है वीक आइडिया। हाइपोथेसिस का मतलब क्या है? ए वीक आइडिया, वीक, स्ट्रॉन्ग सपोर्टिव एविडेंसेस नहीं है, इसीलिए उसको हाइपोथेसिस कहा गया है। जब एविडेंसेस इकट्ठा करेंगे तब थ्योरी हो जाएगा, वो तब डेविसियन थ्योरी कहिएगा, एविडेंसेस हैं सो उसको हाइपोथेसिस कहिएगा या थ्योरी कहिएगा। उन्होंने कहा है एवरी लैंडस्केप इट अंडरगोस चेंजेस, इट इज अंडरगोइंग एवोल्यूशन, एक क्रम से, उन्होंने कहा एक क्रम पद्धति से, सिक्वेंशियल चेंजेस, उन्होंने कहा सिक्वेंशियल चेंजेस, एक क्रम पद्धति से 1 2 3 4 5 6 7 8 एक चेंजेस होते जा रहा है, सरफेस ऑफ द अर्थ गुजर रहा है। तो अगर सरफेस ऑफ द अर्थ में यूथफुल स्टेज में, मतलब है अभी इरोशन शुरू हुआ है, अभी इरोशन शुरू हुआ है, सो यूथफुल स्टेज में कैरेक्टरिस्टिक्स कुछ ऐसा होंगे, ठीक है, वो स्टेज को अगर पहचाने आप, उसको आप यूथफुल स्टेज कह सकते हैं। उन्होंने लिया, उन्होंने लिस्ट दिया यूथफुल स्टेज का, ये कैरेक्टरिस्टिक्स होना चाहिए लैंडस्केप में, ठीक है ना? वो नदी छोड़ दीजिएगा, लैंडस्केप ले लीजिए, कोई एक लैंडस्केप जिसमें नदियां भी हो, जिसमें नदियां भी हैं, नदियां के बारे में बाद में आएंगे। सो वो लैंडस्केप में इरोजन शुरू हुआ है, बहुत मिलियंस ऑफ इयर्स गुजरा नहीं है, बस 1000 साल गुजरा है, 2000 साल गुजरा है, 1,00,000 साल गुजरा है, उसमें कुछ कैरेक्टरिस्टिक्स ऐसा होंगे, उन्होंने लिस्ट किया है, उसको यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स कहा गया है, ठीक है ना?
देन वो यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स कहाँ मिलेंगे अगर नदी के केस में? हेड वाटर रीजन में मिलेंगे. अगर नदी है, अभी लैंडस्केप बना है, नदी भी अभी अभी बना है, और लैंडस्केप में एक वहाँ यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स है, तो वो नदी का क्या भाग में है? वो पहाड़ों में, राइट? हेड वाटर्स में. हेड वाटर्स मतलब है नदी के सिर के तरफ पहाड़ों में, क्योंकि वो पहाड़ों में अभी इरोशन शुरू हुआ है. समझ लीजिए पहाड़ नया उभर के आए हैं, ऊपर उठाया गया है, अभी अभी पानी गिरने लगा, नदियां बनने लगी, इरोशन होने लगा, तब एक लगभग 1,00,000-2,00,000-1,000,000 साल तक क्या कैरेक्टरिस्टिक्स होगा उस लैंडफॉर्म में, क्योंकि वहां रनिंग वाटर लैंडफॉर्म्स बना रही है, यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स होगा कहा है डेविस ने. थोड़ा टाइम गुजरा है, ज्यादा टाइम नहीं गुजरा है, ठीक है. और अभी वही पहाड़ों में आप क्या कीजिएगा, और टाइम गुजरते गया, 10 मिलियन साल गुजर गया, और वहां के 10 मिलियन साल पहले का वैली अब 10 मिलियन साल के बाद ऐसा रह जाएगा, गहरा हो जाएगा, लंबा हो जाएगा, चौड़ा हो जाएगा. चौड़ा हो जाएगा मतलब क्या है? चौड़ा होने के मतलब है पहाड़ नष्ट हो रहा है. चौड़ा होने के मतलब क्या है? पहाड़ नष्ट हो रहा है. तो अगल बगल के वैली है, पहले 1 किलोमीटर का अंतर था, बीच में दूरी था, अब चौड़ा हो गए हैं, 1-1 किलोमीटर चौड़ा हो गए. क्या हो गया? दोनों नदियां मिल गई. नहीं मिलके क्या हो गया? नदी मर गया. क्यों? इतना चौड़ा वैली हो गया जो पानी कम है, वहां आप घर बना दीजिए. 100 मीटर का विड्थ वाइड वैली है, अब 200 किलोमीटर हो गया या 100 किलोमीटर हो गया, क्या होगा? पानी उतना ही है, पानी समेट जाएगा एक और छोटे गड्ढे में और बहने लगेगा, और अगल बगल में प्लेन बन गया. यार क्या होके प्लेन बना? पहाड़ नष्ट होके प्लेन बना. अब पुराना यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक है क्या अभी? वी शेप्ड वैली विथ 100 मीटर विड्थ एट द बैंक नहीं रह गया ना, पहाड़ नष्ट हो गया ना. तो अब क्या है? मैच्योर स्टेज पे आ गया लैंडस्केप. वहीं पर मैच्योर स्टेज में आएगा. टाइम गुजर गया, 10 मिलियन साल हो गया, फिर 15 मिलियन साल हो गया. क्या हुआ? तो पहाड़ कंप्लीटली गायब, वहां पर समतल हो गया, प्लेन हो गया, बस वो ओल्ड एज. तो एक ही जगह आप ये तीनों स्टेज टाइम गुजरते आप देख सकते हैं. अगर टाइम गुजरा है तो एक ही जगह में ये हो जाएगा यूथ मैच्योर ओल्ड. मगर एक रिवर के केस में ये होता है, अगर एग्जांपल ले लें, हेड वाटर रीजन में यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे, हेड वाटर रीजन में सिर के तरफ पहाड़ों में या प्लेटो के ऊपर, ठीक है, वो यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स होंगे. थोड़ा नीचे आ जाए तो मैच्योर कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेगा. क्यों मैच्योर कैरेक्टरिस्टिक्स? एक ही है, ऊपर वीशेप्ड वैली है और नीचे थोड़ा प्लेन में आ गया, और यहाँ वीशेप वैली नहीं रहेगा, यूशेप वैली रहेगा. देखिए वैली का कैरेक्टर कैसे बदल गया, यहाँ टाइम नहीं गुजरा है, एनर्जी गुजरा है, एनर्जी कम हो गई, ठीक है ना. सो एनर्जी ज्यादा है, यूथफुल, यंग, 60 किलो बोरी मैं उठा देता था, 100 किलो नहीं, 60 किलो, वहाँ का आदमी नहीं हूँ मैं, आई एम ओनली 5 feet 4 inches, तो 60 किलो आराम से उठा सकता था. मगर अब मैं ओल्ड हो गया हूँ, 60 किलो क्या है, 10 किलो भी उठा नहीं पाऊंगा, है ना. एनर्जी कम हो गई, एनर्जी ऑफ द प्रोसेस, एनर्जी ऑफ द एजेंट. भले पानी वहाँ पर पहाड़ों से ग्रेडियंट अधिक है, स्लोप अधिक है, बहुत ही फास्ट बह रही है, नीचे आने के बाद ग्रेडियंट कम है, वही पानी ज्यादा भी पानी है, एनर्जी कम हो गई. एनर्जी क्यों कम होगी? ग्रेविटी कम, ग्रेडियंट कम, स्लोप जो ढलन कम, ठीक है ना, कम हो गई, एनर्जी कम हो गई. सो जहां एनर्जी कम हो जाता है लैंडस्केप में या रिवर के बीच में, तो वहां पर मैच्योर कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेगा. एनर्जी और कम हो जाए जहां समुद्र में मिल रहा है नजदीक, एनर्जी और कम हो गया पानी का, तो वहां ओल्ड कैरेक्टरिस्टिक्स दिखेंगे आप.
ठीक है। सो इस तरह के नदी में आपको एक ही जगह यूथ मैच्योर ओल्ड बन सकता है टाइम गुजरने के वजह से, ठीक है, पूरा लैंड सरफेस लैंडस्केप बदल जाएगा। और एक ही रिवर को अगर एग्जांपल ले लें, हेड वाटर रीजन में यूथफुल कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेगा, मिडल में मैच्योर कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेगा, और समुद्र के नजदीक नजदीक ओल्ड एज कैरेक्टरिस्टिक्स मिलेगा, नदी के केस में लेंगे। इसको नदी के केस में नहीं लेना है, इस तरह की आप लैंडस्केप के केस में लेना है, क्योंकि डेविस ने इवोल्यूशन ऑफ रिवर्स नहीं लिखा है, कहा है थीरी, इट इज इवोल्यूशन ऑफ लैंडस्केप। तो इसीलिए नदी के एग्जाम्पल से सर कहाँ यूथ, कहाँ मैच्योर, कहाँ ओल्ड मत कहिएगा, वो तीनों स्टेज मिल जाएंगे एक ही नदी में, एक ही बार में आज जाएंगे, ठीक है। मगर लैंडस्केप के सेंस में ले लें तो लैंडस्केप के सेंस में आपको इट ऑल डिपेंड्स अपॉन रिलीफ एंड ग्रेडियंट एंड देन कैरेक्टरिस्टिक्स, ऑल दीज थिंग्स हैपन विद टाइम, दैट इज वेरी इंपॉर्टेंट इन जियोमॉर्फोलॉजी, विद टाइम टाइम इज अ फैक्टर, यू हैव टू कीप इन माइंड, समझ गए हैं? ओके सर, वन मोर क्यूरियस क्वेश्चन इज देयर फ्रॉम जनक तिवारी, इफ एवरीथिंग इज फॉर्मड आउट ऑफ द बिग बैंग आफ्टर द एक्सप्लोजन ऑफ दैट टाइनी पार्टिकल, देन फ्रॉम वेयर दैट टाइनी पार्टिकल केम फ्रॉम? I see. Wait. देखिए, the tiny particle मतलब उसी में अपार material है ये, the so-called tiny particle. अब आप हमारे सृष्टि को ना आदि है ना अंत है, ना आदि है ना अंत है, ये तो हम कह चुके हैं, there is no beginning and no end and we don't know the beginning and we don't know the end. इसीलिए वो कहा गया है ना आदि है ना अंत है, and even western science also accept this, we can't explain where from that came we can't explain what would happen to this, and of course hamara shastra ye bhi kehti hai ki yes, if this expanding universe collapses itself to become again into that small microscopic particle like, ठीक है, संभावना है, ये लोग भी कहते हैं संभावना है, ये लोग भी वेस्टर्न साइंस भी कहते हैं, या तो संभावना है यूं फिकल जाए, फैल जाए, नेवर टू कम बैक कहते हैं, मगर उस तरह हमने नहीं कहे, हमने ये कहे हैं, हमारा वेद ये कहा है कि इफ इट कोलैप्सेस अगेन to become that small particle, which is a possibility, right? Which is a possibility. Again, we go back to the beginning. Again, we go back to the beginning. तब मैं कैसे रहूँगा उधर? मेरा consciousness रहेगी, मेरा आत्मा रहेगी, मेरा पदार्थ भी रहेगी। मैं पंचभूतों से बना हूँ। पंचभूत कहीं नहीं जा रहे हैं। क्या हो रहा है? रूपांतर हो रहा है। क्या रूपांतर हो रहा है? एक्सपैंडेड स्टेट टू कंडेंस्ड स्टेट। अगर मुझे जलाया जाए और मेरे एशेस को कंप्रेस किया जाए, एक ईट बन जाएगा, है ना? और कंप्रेस किया जाए, माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल बन जाएगा। तो इसी तरह मैटर गेट्स कंप्रेस्ड इनटू माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल, ऑल मैटर विच इज नाउ, आज है वो कल भी रहेगा, समझे? बट नॉट इन द सेम फॉर्म, बट नॉट विद द सेम बॉडी, but I am there, something is going out of my body when I die. Where does it go? Does it go beyond this universe? No, it is within this universe, and it has to be within this universe, even in a condensed state, right? So there is no beginning and no end. That question will remain a question, keep that. Or? So there are more further questions. Welcome. There is no problem at all. Vinny Joshi is asking, is gravity geomorphic agent? Yes. This was okay. Gravity as a geomorphic agent. Samjh lijiyega.
आप कहाँ के हैं मैं बताऊंगा, आप कहाँ के हैं बताइए। इंदौर। इंदौर, राइट, ओके। नाउ आप कभी पहाड़ी इलाके में चले जाइए, एक नदी के वैली में, राइट, आप बहुत ही प्रशांत है, गुजर चलते चलिए, राइट, चलते चलिए, बहुत ही साइलेंस, निशब्द, बहुत ही अच्छा रहेगा, डर भी रहेगा क्योंकि आप अकेले हैं, या 10 लोग भी रहें वो 10 लोग भी अकेले हैं, राइट, निर्मनुष्य है, बस आप ही है मनुष्य उधर, इतना प्रशांत है, इतना है, कहीं से टप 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 आवाज होके बंद हो जाएगा, जस्ट लाइक ए पिस्टल साउंड, बंद हो जाएगा, आप डर जाएंगे, अरे भाई कहाँ से आवाज आ रहा है, डर जाएंगे, और थोड़ा देर गुजर जाए और एक टप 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 साउंड आके रुक जाएगा, ठीक है, और आप उत्सुक हो जाइए और आप चारों तरफ घूमते हुए उसको नोटिस करते हुए उस तरह शब्द आते हैं, आप देखते रहिएगा, आपको ये देखेगा भाई वो शब्द आ रहा है पहाड़ के ऊपर से, एक पत्थर रोल होके आ रहा है और नीचे गिरने के बाद तक वो साउंड आ रहा है, वो नीचे गिर जा रहा है, वो नीचे देख लीजिएगा, नीचे क्या होगा, एक स्क्री कोन रहेगा, स्क्री कोन, स्क्री कोन मीन्स है एंगुलर फ्रैगमेंट्स ऑफ रॉक, एक कोन के रूप में रहेगा, वो कैसे बना है, वो केवल ग्रेविटी की वजह से ऊपर से पत्थर आके वो जम के वो नीचे जम के वो बना है, तो एक एजेंट है या नहीं, एक बनाया है नहीं, ग्रेविटी ने ट्रांसपोर्ट किया, वो पानी नहीं किया ना विंड किया, बस ऊपर से उखड़ के आ गया, ग्रेविटी है, नीचे रोल होते आया, आवाज करते आया, आवाज आपने सुने, आपने देखे, नीचे वो जम गया, स्क्री कोन, जाइए पहाड़ी इलाकों में, थोड़ा ड्राई इलाका हो, हिमालयस में जाइए, वहां पर भी है, आपको ये उदाहरण मिलेगा, मैं खुद एक्सपीरियंस किया हूँ, मैं घबरा गया हूँ, हिमालयस गया था, देखिए फील्ड का मतलब यही होता है, प्रोसेस होते हुए देखा, ठीक है, और नीचे रिजल्ट भी देखा, डर गया पहले क्योंकि टाइगर वाइगर भी थे हिमालयस में, लोग हमको वार्न भी किए हैं मत जाइए आप जिंदा शायद वापस नहीं आएंगे, फॉर्चुनेटली आ गया, फिर टाइगर पगमार्क्स भी फोटोग्राफ किया, ठीक है, टाइगर पगमार्क्स रिवर बेड में फोटोग्राफ किया, मेरे पास अभी फोटो पड़े हैं, मगर मैंने इतना खूबसूरत ये देखा, स्क्री कोन वो बनते हुए 4-5 पत्थर ऊपर से रोल होते हुए आवाज करते हुए मुझे डराते हुए नीचे कोन बनना, स्क्री कोन, दैट इज ग्रेविटी, समझ गए, और वही ग्रेविटी पानी को एग्जिस्ट कर रही है, ग्रेविटी नहीं है पानी कहाँ बहेगी, ठीक है, ग्रेविटी, ढाल कितना है, स्लोप कितना है, ठीक है, राइट, ओके सर, सर देयर इज अनदर क्वेश्चन ऑफ विवेक महाजन, इज वॉइड इज एम्प्टी ऑफ बोथ नॉर्मल मैटर एंड डार्क मैटर, आई सी, हाँ देखिए, नॉर्मल मैटर इज व्हाट वी सी, व्हाट वी फील, डार्क मैटर इज व्हाट वी डोंट फील, व्हाट वी डोंट फील इज डार्क मैटर, इट्स नॉट सीन बाय अस, कहते हैं लोग मैटर से डार्क मैटर ज्यादा है, ठीक है, एंड दैट इज नॉट सीन, लाइक फॉर एग्जांपल यू डोंट सी द विंड, यू डोंट सी द एयर, यू फील द विंड, वी डोंट सी द एयर, व्हाट इज एयर, इट इज मैटर, व्हाट इज एयर, इट इज मैटर, आई एम कटिंग थ्रू द एयर, मैं हाथ यूं हिला रहा हूं, कटिंग थ्रू द एयर, very light matter, not dense, very light matter, unseen, unseen, right, but still it is there, when it turns into a wind we will know, so like that they say there is matter which is seen and there is matter which is not seen, like for example, aur ek udaharan mai bata raha hu, wind hai, aapko pata chal gaya bhai hawa hai, theek hai, एयर है उसका संकेत है विंड हो गया मुझे लग रहा है, नाउ ए माइक्रोवेव,
ईंट जैसा भी नहीं है, कुछ नहीं है। आप कमरे में बैठे हुए हैं, मैं आपसे बात कर रहा हूँ, इट इज ऑल रिजल्ट ऑफ माइक्रोवेव्स, वेव्स, एनर्जी वेव्स। व्हाट आर दिस वेव्स? इट इज ऑल्सो मास, इट इज ऑल्सो मैटर, ठीक है? देयर इज एनर्जी ऑल्सो इन दैट अनसीन। लाइक दिस देयर इज स्टिल लॉट ऑफ अनसीन मैटर इन द यूनिवर्स। ये कहते हैं, ये स्पेकुलेशन है, राइट? दिस इज ए लॉजिकल स्पेकुलेशन है बिकॉज ऑफ सर्टेन ऑब्जर्वेशंस, बिकॉज ऑफ सर्टेन ऑब्जर्वेशंस। ऐसा संकेत किया है भाई, वहां पर इतना अट्रैक्टिव फोर्स है, वो कैन नॉट बी एक्सप्लेन्ड नॉर्मली। तब लोग कहने लगे भाई, मे बी देर इज वॉट इज कॉल्ड डार्क मैटर विच वी आर नॉट फीलिंग, वी आर नॉट सीइंग। उसको वो वजह से ये उतना अट्रैक्शन है, ग्रेविटेशनल अट्रैक्शन है, जस्ट लाइक ए ब्लैक होल, राइट? इट हैज लॉट ऑफ डार्क मैटर, दैट इज वाई उतना अट्रैक्शन है। इट सक्स हमारे सूरज जैसा, सूरज सोलर सिस्टम जैसा सोलर सिस्टम को वो एकदम खींच सकता है, उतना ग्रेविटेशनल पावर है। मगर भाई वो पावर कहाँ से आया? मैं आइडेंटिफाई किया हूँ होल इतना है, इसीलिए ये स्पेकुलेट कर रहे हैं, अनुमान लगा रहे हैं कि शायद देयर इज डार्क मैटर विच इज नॉट नाउ रिकग्नाइजेबल, राइट? फ्यूचर में हो सकता है, फ्यूचर में हो सकता है कि उसका एविडेंसेस मिल जाए स्ट्रॉन्ग और प्रूफ हो जाए। ये है हिसाब मैटर डार्क मैटर। So we can say that a void and black hole are similar. क्या है? Void and a black hole are similar. No. Okay. Void means there is nothing there. A void also within space. देखिएगा कि there is space, right? उस space को void कहिएगा, खाली। उस space को खाली void कहिएगा। और उस स्पेस में फैला है हमारा यूनिवर्स, उस स्पेस में फैला है हमारा यूनिवर्स। इसीलिए कहते हैं उस वाइड अपार है, अनंत है, उस स्पेस में कई यूनिवर्सेस होने का संभावना है। ये कहते हैं मल्टीवर्सेस, मल्टी यूनिवर्सेस पॉसिबिलिटीज देयर। व्हाई? व्हाई? बिकॉज देयर इज वाइड, देयर इज स्पेस, देयर इज स्पेस which can be filled. अगर वो space नहीं है, so there is no possibility of expansion and filling. ठीक है? उसी void को, उसी space को हमारे वेद और उपनिषद कहते हैं ब्रह्मा। बिना ब्रह्मा there is no universe. ब्रह्मा कहते हैं उसी space को, void. It's not, it's कहने के लिए void है, but it has universes. या condensed state में हो, या एक्सपैंडेड स्टेट में, दैट इज देयर, दैट मैटर इज देयर। अगर आप जो सो कॉल्ड स्पेस हम कहते हैं ये वैक्यूम, राइट, वेयर वी फील वेटलेस स्थिति में हम, हो सकता है हमारा पूरा ग्रेविटी कम हो जाएगी, वो वॉइड है, दैट इज अ टेम्पररी वॉइड, दैट स्पेस इज टेम्पररी। ऑफ कोर्स दैट इज आल्सो फील्ड, that is also filled with lighter material, with energy, with mass. So ek universe mein there is no void, it's all filled. isliye kehte hain that so called void can be antimatter, dark matter, because the jo bhi aap hamara space ka circumference hai, jo diameter hai, that entire diameter is filled, no void in that. अगर वाइड है उसके बियॉन्ड है, जिसको हम स्पेस कहते हैं, जिसको हम पुरातन, पुराने, अभी बहुत कुछ रिवोल्यूशन बहुत हुआ है, बहुत कुछ इंटरप्रिटेशंस है, बहुत कुछ बदला है, राइट, कहानियां, बस वही ओरिजिनल ब्रह्मा है, द स्पेस। अगर वो वाइड नहीं रहता है देन दिस यूनिवर्स कैन नॉट एक्सपैंड, वो वही रहेगा। अगर वाइड नहीं रहेगा, ठीक है ना, और यूनिवर्स माइक्रोस्कोपिक पार्टिकल में है, हम सब है उसमें,
वो एक्सपैंड कैसे होगा, होगा ही नहीं. सो जस्ट बिकॉज देर इज वॉइड एंड द यूनिवर्स एक्सपैंडेड एक्सपैंडिंग एंड इज फिलिंग दैट वॉइड, ठीक है ना, तो खाली कुछ नहीं रहता है. एवरीथिंग इज फुल, एवरीथिंग इज फुल, ठीक है. हाँ, पूर्णमदः पूर्णमिदं ब्रह्मसूत्र है. पूर्णमदः पूर्णमिदं पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेव अवशिष्यते. इसी में है पूरा यूनिवर्स का प्रिंसिपल, इसी श्लोक में है. ओके सर. पूर्णस्य पूर्णमादाय, एवरी टाइम इट इज फुल, नो वॉइड. इन कंडेंस्ड स्टेट आल्सो इट इज फुल, इन एक्सपेंडेड स्टेट आल्सो इट इज फुल, देयर इज नो एम्प्टीनेस. समझ गए? यस सर. फ्यूचर में और एक्सप्लोर कीजिएगा आप अपने आप. मैं थोड़ा अभी इनिशिएट किया हूँ, आपको थोड़ा समझाया हूँ, और ज्यादा कुछ समझिएगा बहुत अच्छा लगेगा. सर, वैष्णवी कुमारी इज आस्किंग, डू फिजिकल एंड केमिकल रिएक्शन लीड टू वेदरिंग एंड इरोजन ओनली? क्या है, मैं और एक बार प्लीज. डू फिजिकल एंड केमिकल रिएक्शन लीड टू वेदरिंग एंड इरोजन ओनली? यस, देखिएगा, वेदरिंग में ये फिजिकल केमिकल एक्शंस आते हैं. द सो कॉल्ड वेदरिंग प्रोसेसेस दो तरह के हैं, एक है मैकेनिकल प्रोसेसेस या फिजिकल प्रोसेसेस और केमिकल प्रोसेसेस, दो है. सो ये वेदर एलिमेंट्स के कारण वेदरिंग होता है, ये दो तरीके से. और वेदरिंग होके अर्थ मटेरियल्स वीक हो जाते हैं, तब जियोमॉर्फिक एजेंट्स उस वीक मटेरियल को उखाड़ के ट्रांसपोर्ट करते हैं, ये सीक्वेंस है. सो फर्स्ट देयर इज वेदरिंग, देन वीकनिंग ऑफ रॉक्स, ब्रेकिंग डाउन ऑफ रॉक्स, देन इरोजन, प्लकिंग एंड ट्रांसपोर्टेशन. तोड़ रहे हैं ना फल को, आप तोड़ रहे हैं पेड़ से, उसी तरह के अपना उपरितल से एक एजेंट मटेरियल को तोड़ के निकालती है. जब तोड़ के निकालने के लिए उसको आसान पड़ता है, मटेरियल जब वीक हो जाए वेदरिंग होके. सो द रिजल्ट ऑफ वेदरिंग इज मेकिंग रॉक्स वीक, दैट इज द रिजल्ट ऑफ वेदरिंग. रॉक्स बिकम वीक, मैकेनिकल हो या केमिकल हो, ठीक है ना? Okay, sir. So last question by Dev Pandya. How to form Monad Nox? How to? Monad Nox. Sorry. अच्छा, Monad Nox. देखिएगा, हिमालय पहाड़े खत्म हो चुका है, समझ लीजिएगा. इरोशन चलते रहा, 15 मिलियन साल गुजर गए. कहा गया है, roughly estimate किए हैं, एक cycle, एक erosion cycle कंप्लीट होने में 15 मिलियन साल लगेगा, रफ एस्टिमेट किया गया है. समझ लीजिए 15 मिलियन साल गुजर गया, हिमालय पहाड़े मिट गया, वहां पर समतल है हुआ हो गया, समतल हो गया. मगर वहां पर बहुत ही हाईली रेसिस्टेंट रॉक्स, कुछ हाईली रेसिस्टेंट रॉक, रेसिस्टेंट मींस फोर्सेस को वो यील्ड नहीं कर रहे हैं. मतलब हवा बहुत तेज बह रहा है, मैं बहुत ही पावरफुल आदमी हूँ, 200 किलो हूँ, और मैं हिल नहीं रहा हूँ. इसके मतलब है मेरा रेजिस्टेंट पावर ज्यादा है हवा के पावर से. सो उस तरह के रॉक्स मटेरियल, अर्थ मटेरियल्स में भी आपको रेजिस्टेंट मटेरियल्स, हाईली रेजिस्टेंट मटेरियल्स विथ ए ग्रेटर पावर देन द प्रोसेसेस एक्टिंग अपॉन देम. प्रोसेस से पावरफुल है उसका पावर, तब प्रोसेस क्या कर सकती है? कुछ नहीं कर सकती, खड़े रह गए, ठीक है ना? बस उस तरह साइकिल, इरोशन साइकिल खत्म होने के बाद, समतल होने के बाद, और एनर्जी कुछ नहीं बचा है, ना पानी को बचा है, राइट? अब ना विंड के लिए कोई कुछ और है, विंड हो ही रहा है उखाड़ने के लिए, सब उखाड़ चुके हैं, मगर फिर भी कुछ चीजें खड़े रह गए हैं ऊपर तक, थोड़ा 200, 300 फीट, 400 फीट या 1000 फीट, टुकड़े टुकड़े रह गए. उस टुकड़े को कहते हैं
residual materials of the Himalayan mountains. Residue मतलब जो बच गया है, खत्म होके बच गया है, उसको कहते हैं मोनेडनॉक. डेविस ने कहा है मोनेडनॉक, ठीक है ना. आप अपना नाम दे दीजिए चाहे तो. डेविस ने अपना नाम दे दिया, आप मान लिए, आप अपना नाम भी दे सकते हैं. residual remnants means बचा कुचा हुआ. Why? Because they are highly resistant to the processes which acted upon them. समझ गए? उसका पावर, रॉक का पावर ज्यादा है, वेरी हार्ड. डायमंड भी कुछ नहीं कर रही है उसको, बस रह गया. उसको मोनेडनॉक कहा है. उस तरह के कुछ रह सकते हैं, रहना जरूरी नहीं है, रह सकते हैं अगर है तो उस तरह के रेसिस्टेंट मटेरियल्स. समझ गए? और That's it, sir. Anything else? Is there any question? Or we sum up the session? This is wonderful session. और होप आप लोगों को बहुत कुछ समझ में आया होगा. सर ये काफी छोटे बच्चे हैं, आफ्टर 12th बीए के स्टूडेंट्स हैं. नहीं, अच्छा है, इसी एज में पकड़ना है, ये फॉर्मेटिव एज है. जी जी जी. सो स्कूल से हायर लर्निंग पे आए हैं. जी जी. और कुछ बच्चे जरूर इस तरह के आते हैं विद ग्रेट एक्सपेक्टेशंस एट हायर लेवल. जी सर. हाँ, स्कूल के बच्चे हैं, उतना बन नहीं पाते हैं स्कूल में अनेक कारण, मगर वो लोग आते हैं हायर लर्निंग में विथ ए ग्रेट एंटिसिपेशन एंड एक्सपेक्टेशन आते हैं. हाँ भाई, एकदम कुछ एकदम यहाँ है सीखने के लिए मिल रहा है, ठीक है ना. और दैट इज द रेस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ टीचर्स टू मेक इट इंटरेस्टिंग, बिल्कुल, टू द स्टूडेंट्स. इसे तब बनते हैं एकदम स्टूडेंट्स. सो खुशबू, एनी other question or scheduled things, otherwise we have to end up this session. Okay. Yes sir, we have one more question. Is there any tangible resources to study on dark energy? Volcanology. Okay, you, why not? There are many things available. You, if you want to get into volcanology, yes, first you go where? I think I was not clear with the question. It was, is there any tangible resources to study on dark energy? On? Dark energy. अच्छा, dark energy. Yes. I see. देखिएगा, आप geography में join हुए हैं. ये question physics वालों का question है. समझ गए? No, I am not. मैं आपको, I am not finding fault with you. It is a question which a physics student should ask. समझे? Now, मेरा समाधान ये होगा. भाई मैटर को भी आप समझ नहीं पाए अभी तक, फिर डार्क मैटर तक कहाँ समझोगे भाई? पहले मैटर समझो, ढूंढ रहे हो स्मॉलेस्ट पार्टिकल को, है ना? और पता चला गॉड्स पार्टिकल मिला है, वो भी आप नहीं देखे हो, इसलिए कह दिए गॉड्स पार्टिकल है, दिखा नहीं है. अभी मैटर के बारे में भी समझ कंप्लीटली नहीं आया, तो एंटी मैटर डार्क मैटर के समझ बहुत दूर है. समझ गए? तो आप अब डार्क मैटर को छोड़ के अब असली मैटर को ऊपर आइए, उसको समझिए पहले. और जब इसको समझेंगे एंड यू विल बी फिट टू नो अबाउट द डार्क मैटर. मुझे भी मालूम नहीं डार्क मैटर के बारे में. थैंक यू सो मच सर फॉर बेस्टोइंग अस विद योर प्रेजेंस. ओके, वेलकम. सो खुशबू, ऑल द थिंग्स आर डन आई थिंक, एंड होप दिस सेशन विल बी वेरी इंफॉर्मेटिव एंड नॉलेजेबल. ऐसे मौके दोबारा नहीं मिलते हैं, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि सर का कुछ कुछ टाइम हम लेते रहें आगे भी. और बहुत हमारा सौभाग्य रहेगा
कि सर आगे भी कभी हमसे निश्चित ही जुड़े तो हमें बहुत कुछ और भी सीखने को मिलेगा। अब हम इस सेशन को के समापन की ओर बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं वोट ऑफ थैंक्स के लिए आना चाहता हूं कि सर इट्स एन ऑनर टू हैव बीन आस्क्ड टू ऑफर अ वोट ऑफ थैंक्स ऑन द ओकेशन ऑफ दिस भूज्ञान लेक्चर सीरीज इन अवर डिपार्टमेंट। ऑन बिहाफ ऑफ माई डिपार्टमेंट आई सुहेल खान फैकल्टी ऑफ स्कूल ऑफ सोशल साइंसेस along with the entire management and seminar group here extend my hearty gratitude to the speaker Professor K.N.P. Raju sir for sharing their valuable knowledge with us today in this lecture. Thank you very much, sir. Welcome. Thank you. I want to thank honorable and respected Professor Rekha Acharya ma'am, head of the department, School of Social Sciences, who has been always supportive all the times in organizing such seminars and workshops and events. Thank you, ma'am. And again, I want to add and extend my thanks to Mr. Satyam Samrat Acharya, sir, for their immense and valuable guidance in this newly geography field in our department. Thank you, Satyam, sir. And it has been our pleasure to host all the members and audience of the meeting. I am thankful to all the participants for coming here and attending this lecture. I want to add our host Khushbu and all other student coordinator for making this lecture smooth. I am sure that our college will continue to get significant provision from the diverse group in the future. Thank you, sir. Okay, thank you. Welcome. Thank you all. All the best. Ashirwad. Okay.